usual might be the safest bet today, but taking the road less traveled is what we are known for. Tough times making us push our limits and explore the farthest horizon, so accepting all the drastic changes induced in our lives due to the global pandemic and making the most out of the realness of the virtual world. I, MS Divishree, a first-year student of DME Media School, feel extremely privileged to have the pleasant task of welcoming our distinguished guests for the second edition of world's first 10-day digital live international conference, ICANN, hosted by DME Media School, Delhi Metropolitan Education of India, in collaboration with School of Communication and Creative Arts, Deakin University of Melbourne, Australia. DME is an emerging educational institute located in Noida, in the National Capital Region, NCR, of India, and Deakin University is one of the biggest public universities of Australia located in Melbourne. The previous editions of ICANN were indeed a bag full of knowledge. The theme for the first edition was India and Changing Aspects of News, held in March 2018. The theme for the second edition was Indian Cinema and Alternate Networks, held in November 2018. The theme for the third edition was Issues of Community, Agenda and News with the hashtag Conference for Change, held in June 2020. The theme for this year's conference is Information, Communication and Artificial Networks, and the hashtag for the conference is Communication Redefined. Participation of about 60 eminent scholars from 5 continents and 11 countries, namely India, South Korea, Malaysia, Singapore, Bangladesh, USA, Mexico, France, Italy, Australia, and Ghana. More than 100 media educators and researchers have gathered to present their papers in the conference. 36 live sessions, including 9 technical sessions, 3 workshops, 7 panel discussions, 3 special sessions, and 10 masterclasses. All 9 technical sessions are being chaired and co-chaired by women scholars representing different states of the country. I'd also like to highlight the fact that all the papers are peer-reviewed and checked through the plagiarism software. ICANN 4 would not have been possible without the support of our partners. We'd like to thank our partners. And the knowledge partners are K.R. Mangalam University, Gurugram, Haryana, Adamas University, Kolkata, Makhanlal Chaturvedi National University of Journalism and Mass Communication, Bhopal, Vigyan Prasad, Government of India. Academic partners being Department of Communication and Journalism, Guwahati University. International partner being Institute for International Journalism, E.W. Scripps School of Journalism, Ohio University, USA, media partner, The Policy Times. DME Media School, in collaboration with the School of Communication and Creative Arts, Deakin University, Melbourne, Australia, takes immense pride in staying afoot while working for this day where we all share screens together to treat us with the most knowledgeable discussions, deliberations, and thoughts. I'd like to extend my warm regards towards Spark, a special students with positive attitude and resonating communication, and also towards Journalism Agri DME, is the official newsletter of the DME Media School. This fortnightly publication covers all the major activities happening in and out of the campus. It is a student-centric newsletter carried out by entirely by them under the supervision of faculty members. Now, I'd like to request Professor Dr. Ambish Saxena, Dean DME Media School, Director, DME Studios, and Production Director, International Relations, Delhi Metropolitan Education, Noida, to please say a few words. Thank you, Divishree. This is indeed a pleasant morning when this session is being organized. This 10-day workshop is formally to be inaugurated in the evening at 4:30. And it's a very auspicious program for us, which will go on for more than 3 hours, wherein after the inauguration ceremony, there will be a music and dance program, which is mostly done by our students and by the partnering institutions.
So this is a session that has been organized just before the inauguration. So it's a pre-inauguration part. And why this session is there? Because in 10 days, there will be hectic schedule from morning till evening, almost 7-8 hours a day, from 9 a.m. to 9 p.m. The sessions are spread for the reason because there are a lot of foreign scholars joining right from United States to Australia, and they are living in different time zones. So before we prepare ourselves to this hectic schedule, this is necessary that we refresh our mind and body so that we can take up all that challenge, we can take up all that load. So that is how I requested Professor Umesh Arya to take this session for us so that we can all refresh ourselves and we can all gear up, we can all prepare for this 10-day long hectic schedule of this ICANN 4. Thank you. Thank you, sir, for your wise words. Now, taking the session forward to the core, which is a workshop on reflexology therapy, I'd now like to welcome our special guest for the first session of the day one of the world's first 10-day digital live international conference, ICANN 4, Professor Umesh Arya. Professor Umesh Arya is a media teacher, life coach, healer, and a corporate trainer. He is also the dean, faculty of media studies at Guru Jambeshwar University of Science and App Technology, Hisar. He has teaching a career of 22 years and has 4 publications in national and international journals. He specializes in information, power searching, and ICT applications in communication studies. He has delivered more than 3,500 lectures and 350 webinars on various topics ranging from technological applications to neuro-linguistic programming, and his PhD findings are published in the website of United Nations Public Administration Network. Professor Arya has copyrighted one term, TechVac, Technology Vacation. He aspires to leverage the online education methodology with his own channel on YouTube, which has more than 350 videos on soft skills and hard skills. He has developed a lot of e-manuals for the teacher on these topics. Professor Arya has delivered lectures on the EDUSAI on information overload, media meta-literacy, effective searching techniques, Google power searching techniques, waste reduction in learning, etc. Professor Arya has served as Deputy Director of the Academic Staff College in his university. He has delivered lectures in the University of Florida, Gainesville, USA, and visited a few countries, US, UK, the Netherlands, Germany, Belgium, for his academic pursuits. Professor Arya is an International Yoga Alliance and Ministry of Ayush certified yoga and meditation teacher of the Art of Living. He is certified therapist for many psychological ailments like phobia, anxiety, OCD, etc. He is a certified hypnotherapist and past life regression therapist. He is a certified reflexologist. He is a certified NLP, neuro-linguistic programming communication coach. He has treated thousands of people affected by the mental health issues. He is a corporate trainer and is on the panel of many blue chip companies like Jindal Stainless Steel, HCL, Co-Create Technologies, Wipro, etc. Professor Arya has invented and patented ECE therapy, emocardiation. This therapy allows people to create the enabling circumstances of their career's health, relationships, finances, etc. Professor Arya is also a trainer of Google Initiative India Training Network. His main passion is to coach people to explore the quantum possibilities inside them. Now, I'd like to request Professor Umesh Arya to please carry the session forward. Over to you, sir. Thank you so much. Good morning to all of you. So, anybody who doesn't understand Hindi? All of us? Yeah? Okay, right. Before sir starts, I ask everyone, I request everyone to please switch on your videos. Everyone, please switch on your videos.
Yeah, this is very important instruction because I need to look at you. We'll be, you know, practicing many things, and I need to be sure whether you are doing it correctly or not, right? So that's the idea. Otherwise, there is an option in Zoom which can remove the people who are behind curtains, right? And I think only the first screen will be visible then, right? Only 30, 40 people. So if you have any bandwidth issue, that's okay. No problem with that. But you should switch on your videos, right? Okay. So as you agree that all of you are comfortable with Hindi, yeah? So let's break up a very famous myth here that you can understand better in English, right? Is myth ko hum tod dete hain, right? आप सब लोग जानते हैं ना कि अगर आप कोई चीज सीखते हैं और वो आपकी मदर टंग में है, मदर लैंग्वेज में है, then you learn better, yes or no? Yes. But we don't follow that, right? But मेरे साथ ऐसा कोई वो नहीं है, compulsion नहीं है, right? आप ये भी कह सकते हैं शायद मेरी इंग्लिश उतनी अच्छी ना हो, ऐसा भी हो सकता है. But I don't speak English where people can understand Hindi, right? Because then it interferes with your comprehension level, right? On the face of it, you can be a very good speaker, but at the cognition level, you are not. So, हम लोग इस session के लिए predominantly, right? Predominantly Hindi use करेंगे. Is that okay? Right. Very good. Okay. So, new chairs for all of you. Good. Very good. So let's start with the closed eyes, right? Close your eyes. And whatever music you listen from here, you know, usko dhyan se sunte raho aap bas. Okay.
Then open your eyes. Good. Refreshing. कभी आपने सोचा है कि हम लोग स्कूल में ये रेगुलर प्रेयर से शुरू करते थे और जैसे जैसे हम बड़े होते गए, समझदार होते गए, हमने ये हरकतें करनी छोड़ दी. यस और नो? इजंट इट? अच्छा, मेरा स्टाइल थोड़ा सा डिफरेंट है, प्लीज डोंट माइंड ना. थोड़ा आपको इसमें थोड़ा सार्कास्म की झलक मिल सकती है, बट आप बुरा मत मानिएगा. बस इसमें मेरा पैशन है ये चीज, इस करके उस तरीके से मुझे थोड़ा सा आप यू नो टेक इट फ्रॉम दैट वे, राइट? कि पैशनेट आदमी कभी कभी थोड़ा सा ज्यादा बोल जाता है, राइट? बट टू सी फ्रॉम द इमोशंस पर्सपेक्टिव, जो भाव होते हैं ना, दे आर मोर इम्पोर्टेंट इन दिस वर्ल्ड, राइट? और अभी आप देखेंगे कि कैसे हम लोगों के साथ एक बहुत बड़ा गेम खेला गया है, राइट? एंड ग्रेजुअली वी हैव बीन लेड अवे फ्रॉम द रियलिटी, राइट? एज ए रिजल्ट आज जो कुछ हो रहा है वो हो रहा है आपके सामने. क्लियर? बचपन में कुछ चीजें हमारे रेगुलर कुरिकुलम का पार्ट थी, वो धीरे धीरे हटा दी गई कि अब क्या जरूरत है इनकी, अब तो ज्यादा जरूरत है बल्कि, राइट? बच्चों को प्रेयर करने की जरूरत नहीं है, वो तो ऑलरेडी मौज मस्ती में रहते हैं. प्रेयर करने की जरूरत हमको है. यस, एग्रीड? ओके. सो अभी जैसे हम लोग ये सेशन आगे जैसे जाएगा धीरे धीरे, इसमें कुछ पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है, बट फाइव और सिक्स उसपे मैं ज्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा. एक्चुअली प्रैक्टिकल्स पे हम लोग आएंगे फिर, और प्रैक्टिकल्स बीच में भी करते रहेंगे. सो द फर्स्ट प्रैक्टिकल इज कि जैसे ही आप अभी बैठे हैं इसको अटेंड करने के लिए, यूअर बैक शुड बी स्ट्रेट थ्रू आउट. ये आपकी जिम्मेवारी है कि आप अपनी बैक स्ट्रेट कैसे रखते हैं. अगर बैक स्ट्रेट नहीं है, इफ यू आर स्लाउचिंग लाइक एनीथिंग, राइट, एंड इफ यू आर लाइंग इन द बेड, then you will just listen to the content and that will not help you, because content has a limitation, I tell you, right? The real factors behind the content, right, which lead to the conviction in that content, they actually matter, isn't it? Yes or no? Content 10% matter karta hai sirf, uske piche jo enabling conditions rehti hai na, right, they are more valuable, right? उसके प्रति हम कभी भी ध्यान नहीं देते हैं, राइट? सो सबसे पहला बैक स्ट्रेट. दूसरा कामिल, आप इसको एक बार, हाँ यही लुक ठीक है इसका, हाँ, बिकॉज कुछ मैं चीज दिखाना चाहूंगा तो फिर वो वर्चुअल बैकग्राउंड में नहीं आएगा. आप देखिए, ये बिल्कुल लास्ट फिंगर है हैंड का, राइट? दिस वन, एक पॉइंट लगा रखा है मैंने यहाँ पे. हाँ, इस पॉइंट को आप ना अपना फिंगर पे ऐसे करके आप इसको ग्रेजुअली बीच बीच में दबाते रहिए थ्रू आउट द सेशन, राइट? एकदम लगातार मत लगे रहिएगा. हाँ, जैसे अभी एक बार दबा लिया, राइट, दो तीन मिनट, पांच मिनट के बाद फिर दबा लिया. जब आप दबाओ तो प्रेस करके रखना 10 to 15 seconds, राइट? ऐसा नहीं कि इसको दबाया फिर छोड़ दिया, दबाया नहीं, ऐसे नहीं. हाँ, ठीक है, ओके. इट विल इंक्रीज योर एनर्जी. और ऐसा ही फिर यहाँ पे है सेम, जैसे यहाँ पे था जो मैंने आपको दिखाया. This one, right? And ये, okay. और जो लोग अपने घर में बैठे हुए अभी फिलहाल, अगर वो अपने फीट को टच कर सके ग्राउंड पे, then nothing like it, right? जो ऑफिस में है, it's okay, perfectly okay. But जो लोग who can afford this luxury of removing their shoes or chappal, then please touch your ground beneath you. Clear? हाँ, ठीक है, कर पाएंगे आप ये सभी? Okay. So we start with our brief presentation and then we will quickly come to action. और कुछ action तो शायद इसके बीच में भी आपको देखने को मिलेगा. आप मुझे बताइए, is it visible? Is it visible, Kamil? Yes, sir. Okay, right. So welcome to the reflexology for communicators. Reflexology is what? It is nothing but, you know, pressing some points in the vital locations, right? Predominantly in hands and your feet, right? So there are many such reflexology, auricle therapy means ये जो आपका ear lobe है ना, right? इस ear lobe में पूरे body के points हैं. Just by pressing vital points in this, आप पूरी body को cure कर सकते हैं, right? And mind issues को भी. हाँ,
सुजोक थेरेपी में सिर्फ टिप यूज होती है एंड पैरों की टिप्स, दैट्स ऑल. मेरिडियन थेरेपी जो मैं अभी वेल आई एम ट्रेन्ड इन रिफ्लेक्सोलॉजी एंड मेरिडियनोलॉजी, राइट, तो मैं उस पे वो रहूंगा. देयर आर 14 मेरिडियन लाइंस इन द बॉडी जिसको हम मर्मा भी बोलते हैं. स्कैल्प थेरेपी में ये स्कैल्प है आपका, इसके अंदर भी सारे बॉडी के माइंड के पॉइंट्स इसमें रहते हैं. देन इज मैग्नेट थेरेपी, राइट. सो देयर इज अ मैग्नेटिक फील्ड ऑफ द अर्थ, मीनिंग देयर बाय इट इज अ नेचुरल थिंग. तो चुंबक की भी थेरेपी होती है, बट अभी फॉर दिस सेशन वी विल लिमिट अवरसेल्फ टू रिफ्लेक्सोलॉजी एंड मेरिडियन थेरेपी, राइट. गॉट माय पॉइंट. दो काफी कुछ मिलती जुलती हैं, ये कई पॉइंट्स कॉमन हैं, मेजॉरली द पॉइंट्स आर डिफरेंट आल्सो, राइट, बट वी विल मेक एन हेल्दी कॉम्बिनेशन ऑफ दैट, राइट. ओके, सो बिफोर स्टार्टिंग देयर आर अ फ्यू अजम्पशंस, इसको ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा. All actions or inactions are intended for a bigger outcome, that is happiness. Do you agree with this or not? You can write in the chat. Well, you can disagree also. So please make use of the chat box generously, because you can't speak here because you are muted. So aap is chat box ko aap use karein acche se. So second assumption is health. Now, health is mental, physical, spiritual, and vibrational, right? So this is a new addition to this. I haven't added anything in this because earlier it was this much also. But out of our ignorance, people started with physical health only. Then they added mental health 50 years ago, and then spiritual, and then vibrational, right? In our ancient scriptures, it's like that only. Four elements, right? So they are more important than your material possessions. Do you agree with this or not? Huh? People are not replying actually. They don't agree actually. अगर आप reply नहीं करते तो मैं मानूंगा आप इसे agree नहीं करते हैं. फिर जो आगे हम सब कुछ करने वाले हैं, that is based on these assumptions. मेरे लिए ये assumptions बिल्कुल fit बैठती हैं. तो I thought मैं आपके लिए present करूं. Life must be a balanced activity. Clear? इस बारे में तो सब लोग मानेंगे, एग्री करेंगे. लाइफ शुड बी अ बैलेंस, राइट. बट व्हाट इज दिस नॉनसेंस, सी व्हाट इज दिस नॉनसेंस ऑन द स्क्रीन. तो देयर इज अ न्यूज आइटम इन गार्जियन, वन ऑफ द बिगेस्ट न्यूज़पेपर्स इन यूके. वो कहता है कि नेटफ्लिक्स बिगेस्ट कॉम्पिटिटर इज व्हाट, स्लीप. दिस इज अ स्टेटमेंट फ्रॉम द सीईओ ऑफ नेटफ्लिक्स दैट वी आवर ओनली कॉम्पिटिटर इज नॉट हॉटस्टार, नॉट Sony Live and blah blah blah, but sleep. एक सेकंड में ये बहुत अच्छा क्रिएटिव सेंटेंस हो सकता है, yes, advertising वालों के लिए, attention catch करने के लिए. But क्या ये reality नहीं है? Tell me, बोलिए, क्या ये reality नहीं है? हम लोग अपनी sleep compromise करते हैं इन चीजों के लिए. जितने लोग अपनी स्लीप से सेटिस्फाइड नहीं है, प्लीज रेज योर हैंड्स. आई नो यंगस्टर्स की स्लीप कभी भी अच्छी नहीं हो सकती है, मैं आप एक्सपीरियंस से बोल रहा हूं, राइट. प्लीज रेज योर हैंड. स्लीप का मतलब ये है कि टाइम से, यानी लेट टू लेट, 11 आप सो जाएं एंड सुबह 6 बजे उठ जाएं, बिकॉज दैट इज द वाइटल टाइम ड्यूरिंग विच योर बॉडी ऑर्गन्स डिटॉक्सिफाई देमसेल्व्स, राइट. लिवर का टाइम है 11 से 3 तक सुबह, फिर लंग्स का टाइम है 3 से लेके 7 बजे तक सुबह, राइट. इसमें ये डिटॉक्सिफिकेशन करते हैं, वो प्रोसेस आने ही नहीं देते हमारे बच्चे. उल्टा होता है, रात को जागते हैं, दिन में काम करते हैं, और कभी भी सो गए, कुछ भी खा लिया, किसी भी टाइम, देयर इज नो डिसिप्लिन इन दैट, राइट. सो नेटफ्लिक्स सेज कि स्लीप हमारा बिगेस्ट कॉम्पिटिटर है. I take objection to this statement, right? आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा creative sentence हो सकता है, and आपको शायद ये case study में पढ़ाया भी जाए, but I take offense to this, right? Anyway, now second is UNESCO ICFJ report. 4 में से 3 जो women journalists हैं, they experience online violence and they developed mental health issues, right? And see, mental health word it has been there in the 3 counts, right? ऊपर आप देखिए, मैंने इसका स्क्रीनशॉट जो लिया है, तो 3 जगह है ये, right? Online violence, online, and as far as women are concerned, 3 quarters, right? So मैं आपको ये figures किस लिए बता रहा हूँ, right? Because journalism के students या journalism के practitioners
अब इन चीजों से अछूत नहीं रहे हैं, राइट? अदरवाइज आप देखिए, इंडस्ट्री वर्कर्स, आईटी वर्कर्स जो काम करते हैं, ये उन्हीं का फोर्टे माना जाता है, मेंटल इलनेसेस, फिजिकल पोस्चर डिफॉर्मिटीज, राइट? इजंट इट? आपने कभी देखा है सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को? उनसे पूछना कभी, अगर आपकी फैमिली में भी कोई काम करता है तो उनका पोस्चर आप देखना, इनवेरिएबली उनका पोस्चर इश्यू मिलेगा आपको कहीं ना कहीं, राइट? बिकॉज उनका काम करने का सारा दिन तरीका ही ऐसा रहता है. ओके, अब ये लेटेस्ट रिसर्च है, 2020 का है ये या 21 का है, कल मैं सर्च कर रहा था, पब्लिक मेडिसिन नेटवर्क है, बड़ा फेमस. तो जर्नलिस्ट की मेंटल हेल्थ पे उनका सर्वे है. नाउ सी, जर्नलिस्ट मोस्ट एट रिस्क ऑफ एक्सपीरियंसिंग डिप्रेसिव सिम्टम्स हैड फर्स्ट ग्रेटर एक्सपोजर टू वर्क रिलेटेड एंड पर्सनल ट्रॉमा, राइट? वर्क रिलेटेड ट्रॉमा एंड पर्सनल ट्रॉमा, जैसे मान लीजिए कोई एक्सीडेंट हो जाता है, वहां जाते हैं वो लोग, हाँ, दैट लीड्स टू ट्रॉमा. जस्ट बाय लुकिंग एट द सीन इन ए नॉन पार्टिसिपेटरी वे यू गेट द ट्रॉमा, राइट? तो दिस इज वन. सेकेंड इज एक्सपीरियंस थ्रेट टू देमसेल्फ एंड देयर फैमिली, राइट? ये होता है, इसको हम दो मिनट के लिए छोड़ भी देते हैं. थर्ड वन देखिए, रिड्यूस लेवल ऑफ फैमिली एंड पीयर सपोर्ट, सोशल एक्नॉलेजमेंट, राइट? सोशल एक्नॉलेजमेंट, नाउ द होल वर्ल्ड इज आफ्टर दिस सोशल एक्नॉलेजमेंट. इतना क्या है इसमें भाई, किस लिए आपको सोशल एक्नॉलेजमेंट चाहिए, टेल मी? पीपल से मैं हूँ सर, ये जरूरत है, हमारे मास्लो थ्योरी में भी है, और ये है एक नीड है हम लोगों की. हाँ ठीक है, वेरी गुड. देन बी प्रिपेयर टू फेस द म्यूजिक, देन कॉन्सिक्वेंसेज उसके झेलने के तैयार रहो. वी हैव बीन पार्ट ऑफ सो मेनी मीडिया ग्रुप्स इन इंडिया, अमरीश सर नोज दैट, सो दे आर म्यूचुअल एप्रिसिएशन ग्रुप्स, राइट? You scratch my back and I, so do I, yours. ठीक है, social acknowledgement. अब ये चीजें हमेशा के लिए तो रह नहीं सकती हैं, कल को नहीं रहेंगे, then what? Then वही जो आजकल हो रहा है, फिर SRK story, right? आप लोग समझ पा रहे हैं मैं जो कह रहा हूँ, are you making sense of it? हाँ, ये बिल्कुल आपसे जुड़े हुए बिल्कुल विषय हैं सभी, बिल्कुल सब्जेक्ट एकदम, because ये हमारा. अच्छा, दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए, इफ यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन जर्नलिज्म एनी मोर, बट स्टिल आपको किसी भी फील्ड में ये चीजें सिमिलर फॉर्म में थोड़ा सा एडिशन डिलीशन से ये चीजें मिल जाएंगी, यस और नो, राइट? इसीलिए द बेसिक्स हैव बिकम वेरी इंपॉर्टेंट नाउ. एंड जो भी हमारे परस्यूट्स हैं, सभी के सभी, ऑलमोस्ट सभी के सभी, वो हमें इस बेसिक से दूर ले जाने का काम करते हैं. जैसे जैसे हम एजुकेटेड होते जाते हैं ना, वी आर अवे फ्रॉम द बेसिक्स, राइट? वो बेसिक्स क्या हैं हम आगे देखेंगे. ओके, देन पीयर सपोर्ट एंड फैमिली सपोर्ट. पीयर सपोर्ट आपको कभी नहीं मिल सकता, छोट भूल जाइए, दिस इज स्ट्रिक्टली नो नो. हाउ मेनी ऑफ यू एग्री विद दिस? सृष्टि, डू यू एग्री विद दिस? हाँ, नो? सो अपना हाथ तो उठाइए भाई. हाँ, मतलब मुझे लगेगा फिर डीएमए के बच्चे रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं. क्या पीयर सपोर्ट आप लोगों को मिलता है क्या? हाँ, पीयर सपोर्ट, मैं आई जस्ट वांट टू आस्क फ्रॉम द किड्स, आप लोगों को पीयर सपोर्ट मिलता है क्या? आप हाथ नहीं उठा रहे हो, इसका मतलब क्लियर है मामला, कि मिलता है या नहीं मिलता है. ओके, फैमिली सपोर्ट मिलता है? इसमें भी कुछ लोग सोच रहे हैं अभी. हाँ, ओके ओके, यस, गुड, वेरी गुड. सोशल एक्नॉलेजमेंट की आपको चिंता है क्या? सोशल एक्नॉलेजमेंट, डू यू केयर फॉर सोशल एक्नॉलेजमेंट? हाँ, वेरी गुड. इट मींस फिर आप दुखी रहोगे हमेशा, जो लोग हाथ उठा रहे हैं या कह रहे हैं कि यस वी एक्नॉलेज द सोशल एक्नॉलेजमेंट, बिकॉज अगर आपको कोई प्रेज करता है देन यू बिकम हैप्पी, यस और नो, राइट? एंड कोई क्रिटिसाइज करता है तो वी फील बैड, यस और नो? इट मीन्स अवर हैप्पीनेस इज इन द हैंड्स ऑफ द आउटसाइड वर्ल्ड. सिंपल, द सर्कमस्टेंसेस, द पीपल, व्हेन दे वांट टू मेक अस हैप्पी, दे प्रेस अवर पॉइंट हैप्पीनेस, देन वी बिकम हैप्पी फॉर द टाइम बीइंग. और जब उनको हमें दुखी करना होता है तो क्रिटिसाइज करने वाला पॉइंट दबाते हैं, वी बिकम सैड, यस और नो, राइट? दिस इज अ परफेक्ट रेसिपी फॉर द
मेंटल प्रॉब्लम्स, राइट? ओके, चलिए कोई बात नहीं, अभी आपके सब्जेक्ट पे आते हैं और बस दो या तीन स्लाइड्स हैं, उसके बाद हम कुछ प्रैक्टिकल्स करेंगे. अटेंशन इकोनॉमी, डू यू नो व्हाट इज अटेंशन इकोनॉमी? कैन यू राइट इन द चैट? अटेंशन इकोनॉमी, देयर इज साइलेंस ऑन द ग्रुप. क्या मेरी आवाज सुन रही है ना आपको? अच्छा, आप चाहते हैं तो मैं आपको म्यूट अनम्यूट भी कर दे सकता हूँ. हाँ, ये लीजिए, मैंने आपको अनम्यूट करने का ऑप्शन भी दे दिया है. हाँ, अगर आप, इफ यू आर नॉट कंफर्टेबल विद द चैट, देन यू कैन राइट हियर और यू कैन स्पीक. व्हाट इज द अटेंशन इकोनॉमी? थोड़ा सा प्लीज जल्दी कीजिए, बिकॉज मैं कंसेप्ट बताने के लिए आपको यहाँ पे नहीं आया हूँ. मैं तो हाईली क्रिटिकल हूँ पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का और कंसेप्ट का, राइट? So I am just waiting for the practical session. लेकिन attention economy है कि these social media platforms, all these mobile applications and the technological applications, they are crying for your attention. Yes or no? ये attention economy है. जितना भी time आप Facebook पे जितना ज्यादा लगाएंगे ना, वो record करता है सारा, right? And when the time is high, average time is high, right? Then they can negotiate better advertisements with the advertisers, right? Better advertising rates. So attention economy hai aaj ke din, clear? And in attention economy, you are the product. Simple si baat hai. When you are getting something free, then you are the product. Clear? Ye management ka rule hai, bahut purana. Because abhi aapka time, aapki attention is the product, meaning thereby we are the products, right? Then is audience commodity theory. Audience is a commodity, simple. I mean, these kind of bottles, watch and laptops, these are not the commodities. We are the commodities, right? Muskan is the commodity, right? Sishri is commodity, Tanya is commodity, Umesh Are, Amrish said, all these people are commodities, yes or no? Commodity ki halat kya hoti hai, pata hai na aapko? They don't have any control over themselves, right? Unko trade kiya jata hai bas. And then is information overload. This is the last, right? Information overload means itna jada information overload hai, because information compete to reach to you. Again, that is a subcategory of attention economy. Or as a result, hamara attention on a particular information is reducing gradually, right? Abhi, I think during my time in 15-20 years back, it was 25 or 30 seconds per information. Now it is hardly 5 seconds, right? 5 seconds per information, right? Clear? Aur aap kisi cheez ko itna agar quickly agar aap dekh rahe hain, then you can't make sense of it, right? Ye baat aap samajh lijiye. Aap usko samajh nahi payenge. Aap usko थोड़ा सा भूल भी नहीं पाएंगे. वो क्या करेगा, एक कॉम्प्रिहेंशन अनकॉम्प्रिहेंशन वे में आपके दिमाग में रहेगा. एंड लेकिन आपको यूज तो बिल्कुल नहीं कर पाओगे उसको, राइट? अननेसेसरली इट विल क्लॉग यूर ब्रेन. और जो लर्निंग एक्टिविटी है आपकी, जो यूजुअल वाली है, एग्जाम्स हैं, कोई स्किल सीखना है, उसको भी वो स्लो कर देगा. यस और नो? सो दिस इज, आई मीन दीज आर द स्टेक्स जो मैंने आपको भी बताया, राइट? अब आते हैं असली बात पे. यस, नाउ वी स्टार्ट द प्रैक्टिकल नॉलेज, राइट? अब आप ये मत सोचिएगा ये क्या शुरू हो गया, ये तो योगा मेडिटेशन की बात हो रही है. नहीं, नो. कामिल, एम आई ऑडिबल? हाँ, विजिबल? यस सर. यस, ओके, अच्छा, राइट. सो आप इसको ध्यान से देखिए. दीज आर द 7 चक्रास इन द ह्यूमन बॉडी, widely acknowledged now, right? Even by the Western world, though we don't need the Western approval, but फिर भी चलो ठीक है, आज के दिन वो भी मानते हैं. Now see, there are 7 chakras and they correspond to different emotions, different properties, different things. But as far as communication student is concerned, 2 chakras are most important, right? First is throat chakra, right? सब लोग यहाँ पे हाथ लगाइए एक बार. यहाँ पे ये चक्रा है आपका, क्या कम्युनिकेशन स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट? दिस वन. और मैं अभी बताऊंगा आपको हाउ इट इज
मोस्ट इम्पोर्टेंट फॉर यू, और नीचे वाला जो है आपका दिस इज इसको बोलते हैं सोलर प्लेक्सस, जो आपके नेवल के अंदर होता है, राइट, एंड इट कोरस्पॉन्ड्स टू पावर पर्पस एंड विजडम, राइट. द अपर वन दैट इज थ्रोट चक्रा इज कम्युनिकेशन, सेल्फ एक्सप्रेशन एंड ऑथेंटिसिटी. आपका सब्जेक्ट से डायरेक्ट रिलेशन है क्या दोनों का, आप देख के बताओ मुझे. कम्युनिकेशन, सेल्फ एक्सप्रेशन, ऑथेंटिसिटी, पावर, पर्पस, विजडम, यस और नो? यस. अब आप ध्यान से सुनिए बात को, जो मैं बोलने जा रहा हूं उसको बहुत ही ध्यान से सुनिए. कितने लोगों को पता है कि आवर बॉडी इज मेड अप ऑफ फाइव एलिमेंट्स, अर्थ, वाटर, फायर, एयर, स्पेस. सभी लोगों को पता है? ओके, आपको नहीं पता था तो भी कोई बात नहीं, अभी मैं बताता हूं. इस बात को आप लिख लीजिए, EWFAS, राइट, अर्थ, वाटर, फायर, एयर एंड स्पेस. क्लियर? सो दिस इज अर्थ, दिस चक्रा, रूट चक्रा कोरस्पॉन्ड्स टू अर्थ, वाटर, फायर. नाउ वी आर डीलिंग विद फायर नाउ, राइट. आवर सोलर प्लेक्सस चक्रा कोरस्पॉन्ड्स टू फायर. क्लियर? एंड फायर हैज द प्रॉपर्टी, इट कैन लीड टू जेलसी और इट कैन लीड टू द विजडम. क्लियर? ओके, अब ऊपर आ जाते हैं, जो हमारे काम का चक्रा है, मैं सिर्फ इसकी बात कर रहा हूं, थ्रोट चक्रा, राइट. थ्रोट चक्रा इज स्पेस, लास्ट वन, स्पेस. स्पेस मीन्स ईथर, दिस स्पेस, आउटर स्पेस, जो स्काई में दिखता है, आपके रूम के उसमें है. एंड यू हैव द स्पेस इनसाइड ऑल्सो, राइट. आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो ऑलमोस्ट एम्प्टी है, देखिए. यस ओर नो? वी हैव स्पेस इनसाइड दिस. अगर पूरा आपकी बॉडी को एक कंप्रेस करके स्पेस हटा के बोला जाए ना, तो एक हार्डली एक पी मटर के दाने के जितना बन जाएगा, इतना इतना ही मैटर है बस इसमें, बाकी सारा स्पेस है. डू एग्री विद दिस ऑर नॉट, राइट? सो वी आर डीलिंग विद द मोस्ट इंपॉर्टेंट चक्रा, कम्युनिकेशन, स्पेस. एंड स्पेस की प्रॉपर्टी क्या है? स्पेस वर्ड्स के साथ एसोसिएशन होता है, उसका विचारों के साथ एसोसिएशन होता है. आप समझ रहे हैं मेरी बात को? या ओके. अब आप देखिए नीचे से, यहां अर्थ है, चेंजेबल है, राइट. अर्थ की प्रॉपर्टी चेंज होती है हमेशा, वाटर की प्रॉपर्टी चेंज होती है, फायर की प्रॉपर्टी चेंज होती है, और एयर की प्रॉपर्टी चेंज होती है, स्पेस की प्रॉपर्टी कभी भी चेंज नहीं होती है. डू एग्री विद दिस? पानी को जिसमें मिला दो वैसा बन जाएगा, प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी. स्पेस की प्रॉपर्टी कभी चेंज हुई है? नेवर. दिस इज योर थ्रोट चक्रा, और हम इससे डील कर रहे हैं. इस चक्रा को एंड इसकी एनर्जी को जितना आप बीफ अप रखेंगे ना, इतना स्ट्रॉन्ग रखेंगे, यू विल गेट एवरीथिंग इन लाइफ, राइट. और उसके बाद है अपना अग्नि चक्रा, जो आपको बताया था, नाभि चक्रा है, पावर, पर्पस एंड विजडम, राइट. विजडम, अग्नि, प्लेइंग विद फायर, राइट. जर्नलिज्म का काम यही है ना, हाँ, फायर, जेलसी. अगर आप बुरा ना माने तो मैंने एक चीज नोट की है, जितने भी सब लोग हैं, दे आर विक्टिम्स ऑफ सम काइंड ऑफ जेलसी, अभी आज के दिन एनी काइंड ऑफ जेलसी दे हैव, राइट. चाहे किसी को ज्यादा मिल गया, चाहे कंपैरिजन से, कंपटीशन से, उसके इतने ज्यादा क्यों आ गए, मेरे इतने हैं, दिस आर ऑल डिस्टॉर्टेड फॉर्म ऑफ जेलसी, राइट और नो? यस, एग्री. सो वी आर प्लेइंग विद टू मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स, जिससे हमारा क्रिएशन हुआ है. One is fire, another is space. Space is the most, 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 most important one, right? ये जो space दिख रहा है ना आपको outer side पे, अपनी खिड़की के से बाहर देखिएगा, पूरा आकाश है ये वाला. This is not the inert space. ये कोई lifeless space नहीं है. It is bubbling with energy. लेकिन हमने कभी समझा नहीं उस चीज को, clear? Because education texts में ये चीजें नहीं आई कभी भी. हमें क्या है? We have been taught only to scratch the surface, right? ये मैं किसी एक एजुकेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, ये पूरा पूरा सिस्टम ही ऐसा है. और उसमें इतना ज्यादा चेंज लेके आना पड़ेगा कि वो सिस्टम अब अफोर्ड नहीं कर सकता, राइट. क्योंकि वो एक स्टेबलाइज हो चुका है वो सिस्टम, उसको चलने देना ही ठीक है, बट सच तो चेंज नहीं हो जाता ना. फिर हमें सिर्फ सरफेस स्क्रैच करना बताया गया है क्या? जैसे मैं भी टीचर हूं तो बच्चों को बताते हैं, ठीक है, मीडिया ऐसे काम करता है, ऐसे स्टोरीज लिखो, वो करो. दिस इज जस्ट सरफेस, राइट. जिसका थ्रोट चक्रा वीक है, आप उसको कितना भी सिखा लो, वो सीखेगा नहीं. जिसका
ये जो सोलर प्लेक्सस बोलते हैं इसको, नाभि चक्र जो है, राइट, अगर उसका वीक है तो कितना भी आप उसको पढ़ा लो वो उसके अंदर पावरफुल की आइडेंटिफिकेशन आ ही नहीं पाएगी, पर्पस हो ही नहीं पाएगा, विजडम तो बहुत दूर की बात है। गॉट माई पॉइंट? या भाई आप एक बार बताइए मुझे, अगर जैसे अभी कोविड हुआ था, शायद आप लोगों को भी कईयों को हुआ हो, उस समय हॉस्पिटल के बेड पे अगर आप पड़े हो तो सब्जेक्ट लर्न करने की कोशिश कर रहे थे आप क्या, या अपना हेल्थ पे ध्यान दे रहे थे कि ये ठीक हो जाए, दिस इज द फॉर्मेटिव एलिमेंट, बेसिक एलिमेंट, सब्जेक्ट बाद में देखा जाएगा, यस और नो? तो ये सब्जेक्ट की तरह नहीं है भाई, दिस इज योर जनरल हेल्थ, ये वाला दिस इज, यहाँ पे आप कितना भी प्रैक्टिस कर लो कम्युनिकेशन का, आई कैन बेट कि आप ना एक बेसिक लेवल से ऊपर नहीं जा पाओगे अगर आपने इस चीज को फैक्टर इन नहीं किया तो, राइट? और हम सब लोग हायर गोल अचीव करना चाहते हैं, नहीं आयुषी? हायर गोल अचीव करना चाहते हैं ना, या बेसिक थोड़ा सा करके, या एवरेज लेवल तक, या एवरेज से थोड़ा सा ऊपर जाके रह जाना चाहते हैं? नहीं, मेरी अजम्पशन ये है कि हम लोग बिल्कुल टॉप क्लास, यानी इन्फिनिटी, कितने लोगों का इन्फिनिटी ऑब्जेक्टिव है यहाँ पे, टू टच द इन्फिनिटी इन वट एवर दे डू, तीनम, इन्फिनिटी है या नहीं है, या फाइनाइट है? अनिता मैम, ओके, लेट मी टेल यू, ये नेटफ्लिक्स एंड ऑल दीज एप्लीकेशंस और ये सब टेक्नोलॉजिकल डिस्ट्रैक्शंस, ये हमारी जो सेंस ऑर्गन्स हैं, राइट, पांच सेंस ऑर्गन्स हैं ना हमारे, आंख, कान, नाक, वो ऐसे करके, राइट, सब जानते हैं ये, इसके लिए कंपटीशन हो रहा है इनका, यस और नो? राइट, हमारे आई बॉल्स के लिए कंपटीशन हो रहा है, राइट, हाउ शुड वी फील, टेस्ट, टच के लिए वो कंपटीशन हो रहा है, यस yes? लेकिन अभी तो आप कह रहे हैं इन्फिनिटी हमें देखना है, आप एक्सटर्नल सेंसेस से जो इंफॉर्मेशन ले रहे हैं, जो भी अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं, दैट इज, दैट कैन बी मेजर्ड, यस और नो? प्रीतम, दैट कैन बी मेजर्ड, राइट, ठीक है, और जो मेजर किया जा सकता है, दैट कैन नॉट बी इनफाइनाइट, गॉट माय पॉइंट? इट मींस इफ यू आर एक्सपेक्टिंग द इन्फिनिटी बाय जस्ट लुकिंग एट द आउटर वर्ल्ड, राइट, एंड द नॉलेज विच हैज द विच आउटर वर्ल्ड कैन ऑफर, नो, सॉरी, दैट इज finite, right? It cannot lead to infinity. For infinity, you have to go inside. Clear? And this is inside, right? That Nabhi chakra, navel chakra is in infinite. But ये हमें कभी, हमने इसको करने का सोचा भी नहीं. Entertainment के लिए कभी किसी ने बोला तो कर लिया. But वो हमारे DNA में ingrained नहीं हुआ. Got my point? हाँ? Because सब चीज तो, सब तरफ तो चीख पुकार मची हुई है कि ये देखो, वो देखो, ये शो है, वो शो है, ये मैसेज हैं, 10 मैसेज और लाइनअप उसमें लगे हुए हैं, और सारा टाइम उसको पढ़ते हुए बीत जाता है, उसको कॉम्प्रिहेंड करने में बीत जाता है. मैं ठीक कह रहा हूँ, गलत कह रहा हूँ? नाउ दिस इज हाउ यूर सेंसेज दे आर कैप्चर्ड, राइट, और जो कैप्चर कर ली सेंसेज, इट मीन्स यू आर इन द फाइनाइट वर्ल्ड, राइट, और कैप्चरिंग भी आगे वालों के बेनिफिट के लिए होता है, उसमें आपका कोई भी बेनिफिट नहीं होता. गॉट माई पॉइंट? हाँ, सो वी विल सी हाउ वी कैन एक्टिवेट दीज टू चक्रास, एंड बिलीव मी, यू विल डेफिनेटली फील द डिफरेंस इंस्टेंटली, राइट? कामिल, मुझे जब से मैंने शुरू किया था उसके बाद मैं 1 घंटा 20 मिनट लूंगा, इज दैट ओके विद यू? या क्या बात है, आज साइलेंस में है क्या सभी? तो बोल ही नहीं रहा कुछ भी. बट ये अच्छी बात है, आप साइलेंस में हैं, कम से कम इतनी था, आप अंदर देख रहे होंगे अपने, है ना, राइट? इनफाइनाइट सर, आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए. डन सर, डन. हाँ तो चलो, आप बढ़िया है, तो इनफाइनाइट तो आप ऑलरेडी हो, इसका मतलब चलो ठीक है, गुड. Now, these are a few common ailments, right? ये मैंने जो selection किया था इनका disease का, right? ये हमारे journalists को बहुत ज्यादा है, right? और उसमें आप देखो, मैं पढ़ूंगा नहीं आपके लिए, सभी के सभी इसमें आ जाते हैं, almost सभी के सभी इसमें आ जाते हैं.
गैस्ट्राइट से लेके कॉन्स्टिपेशन, हाई बीपी, थायराइड, डायबिटीज, गायनोलॉजिकल डिसऑर्डर्स, इंसोम्निया, इंसोम्निया बहुत कॉमन है राइट, इवन बच्चों में भी, पार्किंसनिज्म राइट, एस्थमा, हाइपर एसिडिटी, ब्ला ब्ला ब्ला, सो मेनी। और मुझे लगता है शायद आपका भी इसमें, आप भी इसे आइडेंटिफाई कर पा रहे होंगे, शायद आपको भी एक आधा कोई अपनी प्रॉब्लम इसमें दिख सकती है। क्लियर, मैं पूछूंगा नहीं आपसे, बट है यस और नो, इतना तो बता ही सकते हो। इसमें आई हैवंट इंक्लूडेड द साइकोसोमेटिक डिजीज, जो डिप्रेशन, एंजाइटी, ये वो इंक्लूड नहीं है इसमें, बट वो क्योर हो जाती हैं। सो आप देखिए स्टेक्स कितने हाई हैं यहाँ पे, हाँ कितने हाई स्टेक्स हैं। अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा इसको थोड़ा सा ठीक करने में, हाँ चीजों को ठीक करने में। अब हम शुरू करते हैं। सो मैंने जैसे बताया था, थोड़े से सेंटेंसेस से आप शायद मेरे एग्री ना करें, बट मैं उसके पीछे आपको एक लॉजिक दे सकता हूँ। सो पीपल कम टू मी एक्चुअली, आफ्टरनून टाइम इज स्पेंट ओनली विद द पेशेंट्स राइट, हु कम विद देयर वेरियस एलिमेंट्स एंड देन ओके, तो उनके साथ एक प्रॉब्लम रहती है। क्या वो क्या करते हैं, जब भी आते हैं तो वो एक पार्टिकुलर इशू को लेके आते हैं, फॉर एग्जाम्पल इंसोम्निया। ओके कि साहब हमारा इंसोम्निया ठीक कर दीजिए, बहुत दिक्कत हो रही है। ओके सर मैं एंजाइटी में रहता हूँ, मुझे सर डिप्रेशन है बहुत ज्यादा, कि सर मुझे पेट की प्रॉब्लम रहती है राइट, मेरा सर मुझे थायराइड इश्यूज रहते हैं। ओके फाइन, नाउ दिस इज द कॉमन फॉर्म ऑफ एक्सप्रेशन, ऐसे ही बोलते हैं ना सभी, हाँ यस और नो। अगर आप डॉक्टर के पास जाओगे ऐसे ही बोलोगे ना नंदिनी, आपको पता है दिस इज नॉट ए वेरी गुड सिस्टम ऑफ क्योरिंग ए पार्टिकुलर प्रॉब्लम राइट, तो फिर आप बोलोगे फिर क्या, फिर कौन सा है, एम फॉर द ओवरऑल हेल्थ एंड इश्यू वुड बी रिजॉल्व ऑटोमेटिकली राइट एज ए बोनस, क्योंकि एक इशू को आप परमानेंटली सॉल्व कर ही नहीं सकते, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आप किसी एक चीज के लिए जाओ, फॉर एग्जाम्पल आपको बीपी है, डॉक्टर के पास जाए आप, बीपी की प्रॉब्लम की उसने टैबलेट दी आपको और टैबलेट खाते रहो, बीपी आपका ठीक हो गया, नो no. दो साल के बाद, एक साल के बाद आपको पता चलेगा लंग्स में भी आपके इशू हो गया राइट, जस्ट बिकॉज ऑफ दैट मेडिसिन, फिर आप वो शुरू करोगे फाइन, एक दो साल तक बोलोगे, फिर तीसरा इशू हो जाएगा क्या, बिकॉज ये सब जो सॉल्ट हैं, मेडिसिन हैं, ये दूसरे ऑर्गन्स को भी इफेक्ट करते हैं, यस और नो, क्योंकि तो ब्लड में मिलते हैं, ब्लड तो हर जगह जाता है, एंड द अदर ऑर्गन डजंट नीड दैट सॉल्ट, यस और नो, द अप्रोच इज समथिंग डिफरेंट, वो हमने कभी सोचा नहीं। आप लोग ये दबा रहे हैं ना अभी, हाँ ये वाला पॉइंट, हाँ दबा रहे हैं ना, ओके दबाते रहे ना बीच बीच में। देखो इंटरनल जो आपका सिस्टम जो है ना, आप देखिए ये पूरा जो वर्ल्ड है किस पे बना है, डार्विनियन प्रिंसिपल्स पे बना हुआ है। मानते हैं इस बात को, डार्विन थ्योरी सुना है किसी ने, ओके आपको बचपन से पढ़ाया गया ना, और वही सच बन गया आपके लिए है ना, डार्विन, आपको पता है डार्विन वाज रॉन्ग, मालूम है आपको ये बात नहीं। आप लोग ये भी कह सकते हैं सर छोड़ो ना, आप अभी तो 25-24 इयर्स की आपकी जॉब है, अभी डार्विन तो बहुत बड़ा होता। ओके मैं आपकी बात से एग्री कर लेता हूँ दो मिनट के लिए, केवल दो मिनट के लिए, लेकिन मुझे एक बात का जवाब दीजिए, डार्विन सेड कि नेचर में कंपटीशन है राइट, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, क्लियर, नेचर में कंपटीशन है, ओके वेरी गुड। डार्विनियन प्रिंसिपल्स इतने पसंद आए वेस्टर्न वर्ल्ड को, कंज्यूमर सोसाइटी को, बिकॉज वो उसके लिए बिल्कुल एकदम फेवरेबल थे राइट, उसके बेस पे ये पूरा सिस्टम क्रिएट किया गया, क्लियर, कॉम्पिटिशन का, और कॉम्पिटिशन उसकी आत्मा में घुसा दिया गया, यस और नो। आपको पता है अगर डार्विन की जो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज आप पढ़ोगे ना, उसमें क्लियर लिखा हुआ है, डार्विन ने जो थ्योरी दी थी डार्विनियन थ्योरी, ही जस्ट ऑब्जर्व्ड द नेचर, और उसके बाद ये थ्योरी वो उसने दी थी, ही डिड नॉट कंडक्ट एनी एक्सपेरिमेंट, आप पढ़ लेना जाके, इसलिए इतने फेमस हो गए, बिकॉज जो कैपिटलिस्टिक सिस्टम था उसको बड़ा पसंद आया, क्योंकि उसके प्रोडक्ट्स बेचे जाने थे और भी पता नहीं क्या क्या चीजें, एंड परफेक्टली फाइन, कॉम्पिटिशन से करो ये काम राइट। टेल मी वन थिंग,
नेचर में कभी कंपटीशन है, कभी हो सकता है? जिस चीज में कंपटीशन है वो चीज कभी बैलेंस हो सकती है? टेल मी, आप एक जंगल को देखो, अगर मान लीजिए 5000 एकर्स का जंगल है, राइट, अब आपके कहने के अनुसार उसमें तो कंपटीशन है जंगल में, तो एक जानवर दूसरे को खाता है, तो ये कंपटीशन हुआ ना, यस और नो? ओके फाइन, अब जहां पे कंपटीशन है राइट, लेकिन ये पूरा जंगल फिर भी बैलेंस है, नेचर ने बैलेंस रखा है इसको, यस और नो? कोई प्रॉब्लम नहीं है इस जंगल में, इक्वल नंबर ऑफ मेल एंड फीमेल्स हैं उसमें हर एक स्पीशीज के, यस और नो? हमारी तरह नहीं, अल्ट्रासाउंड में पहले पता करके और जो हम चाहेंगे वैसा होगा. गॉट माई पॉइंट? हाँ, डार्विनियन प्रिंसिपल्स पे फॉलो करके ये वर्ल्ड इतना अनस्टेबल आज के दिन इतना ज्यादा है, राइट? नेचर में कॉम्पिटिशन है तो नेचर में बैलेंस फिर भी है. वट इज दिस नॉनसेंस, टेल मी? डार्विनियन प्रिंसिपल्स फिर भी बहुत बढ़िया है, क्योंकि ये जो द वे दिस वर्ल्ड हैज बीन मैन्युफैक्चर्ड, राइट, वो डार्विनियन प्रिंसिपल्स को बिल्कुल सूट करता है. क्योंकि जब तक इस वर्ल्ड में क्लैश नहीं रहेंगे, आपस में कॉन्फ्लिक्ट नहीं रहेंगे, दुनिया दुखी नहीं रहेगी, तब तक ये वर्ल्ड आगे मूव कर ही नहीं सकता है. यस और नो? आर यू गेटिंग माई पॉइंट? क्या कह रहा हूं? योर हैप्पीनेस इज नॉट इम्पोर्टेंट फॉर द वर्ल्ड, योर पीस इज नॉट इम्पोर्टेंट फॉर द वर्ल्ड, बिकॉज इफ यू आर हैप्पी देन यू विल नॉट परचेज सो मेनी थिंग्स, राइट? हैप्पी हैप्पी सोल को कुछ चाहिए क्या? नहीं चाहिए. इसका मतलब बाहर हो गया सिस्टम से, देन फिर वो मॉडर्न सिस्टम के काम नहीं आया. यस, आप समझ रहे हैं क्या जो मैं कह रहा हूं? हाँ, आर यू गेटिंग माई पॉइंट? डार्विन सिस्टम इज रॉन्ग, ठीक है? डार्विन सिस्टम पे चलोगे तो ऐसे ही दुखी रहोगे हमेशा, और आप अपनी प्रॉब्लम के लिए आउटसाइड एजेंसी खोजोगे. कोई आउटसाइड एजेंसी पैसे लेगी और वो आपको क्या करेगी, काफी टाइम तक ट्रीटमेंट चलाएगी, और मॉडर्न सिस्टम आपसे यही चाहता है, राइट? इसलिए देयर इज नो कॉन्फ्लिक्ट, नो कॉम्पिटिशन इन दिस वर्ल्ड, वो हमने बना रखा है अपनी सहूलियत के लिए. समझ में आ रहा है या नहीं? आपकी हैप्पीनेस से कोई मतलब नहीं है दुनिया को, भूल जाना इस चीज को, राइट? ये कॉम्पिटिशन वाला वर्ल्ड है जो कि एक बहुत ही विग्ड फॉर्म में आपके सामने अभी आया हुआ है. आपने देखा अभी कैसे कैसे आपने देखा कि एक एक किलोमीटर की एम्बुलेंस में ले जाने के लिए कितने पीपल आर आस्किंग 10,000 रुपीज, राइट? आप ही के सिटी में हुआ ये सब. दिस इज द रिजल्ट ऑफ दिस कॉम्पिटिशन, राइट? डार्विनियन प्रिंसिपल्स. वेयर एज ए सिंपल नेचर जो अपना बैलेंस बना के रखती है, राइट? हाँ, उसमें बोलेगे ना नेचर में तो कॉम्पिटिशन है, तुम्हारे वर्ल्ड में कॉम्पिटिशन नहीं है, फिर भी बैलेंस नहीं बन रहा है. अल्टीमेट को बैलेंस बनाने का है ना लाइफ में. नेचर का बैलेंस कभी लूज हुआ है क्या? नहीं ना, वो बैलेंस बना के रखती है अपना हमेशा. लेकिन हम लोग तो बड़े समझदार हो गए ना फिर. हाँ, हम जिस तरीके से हम लोग चाहेंगे वैसे चलेगा. एनीवे, मैं थोड़ा आगे चलता हूँ और फिर अब प्रैक्टिकल एक्सरसाइज करते हैं. बहुत हो गई बातें. हाँ, अब आप अपना वीडियो कंपल्सरली ऑन कर लीजिए. अभी तक कितने लोगों को ये ठीक लग रहा है ऑन द बेस ऑफ इट, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ. अभी बताइए. So it is going good. केवल एक को पसंद, दो को मुस्कान, मोहित, सृष्टि, आयुषी, तीनम, तान्या. हाँ, पता है वर्ल्ड ऐसे ही मूव करता है, राइट? एक ने हाथ उठाया, दूसरा उठाया, तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसा. ये एक हमारे हैबिट में इनग्रेंड हो गया. प्लीज डोंट माइंड, मैं आपको कुछ नहीं कह रहा हूँ, राइट? दिस इज द यू नो द मेलेडी ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड, राइट? कोई चीज आप भी कर रहे हो, मुझे भी करना है, राइट? आपके पास टैबलेट है, मुझे भी लेना है, ठीक है? आपने ये किया है, मुझे भी करना है. मैं ये नहीं कह रहा कि आप हाथ मत उठाओ, मैं जस्ट एक आपको एक बड़े लेवल पे कुछ बताने की कोशिश कर रहा हूँ, राइट? जो हम जिस फील्ड में है ना, वो यहां से आता है, और उसका एलिमेंट क्या है? स्पेस, राइट? आप स्पेस से अगर कुछ मांगोगे ना, आपको सब कुछ देगा. मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ. ये जगह किसका है? ये जगह थ्रोट है कम्युनिकेशन का, लेकिन इसका एक कैरेक्टर है. क्या है कैरेक्टर? जैसे जो अग्नि था, अग्नि कैरेक्टर जेलसी किसका था? नाभि का, आपका नेवल चक्रा का, राइट? यहाँ का है ग्रेटिट्यूड, राइट? क्या होता है ग्रेटिट्यूड? टेल मी फास्ट थोड़ा सा. व्हाट इज ग्रेटिट्यूड? बीइंग थैंकफुल फॉर समथिंग, राइट? बीइंग ग्रेटफुल फॉर व्हाट वी हैव. यस यस, राइट, वेरी गुड.
लेकिन हम लोगों ने सिर्फ ग्रेटफुल होना यहीं तक सीखा है, राइट? सिर्फ यहाँ तक बोल दिया, खत्म, यहाँ तक नहीं पहुंचे. यस नो? ये सारे बोलते हैं हाँ ग्रेटफुल, आई एम सो ग्रेटफुल टू यू. अरे ग्रेटफुल ऐसे तो बोलने को तो पता नहीं कौन क्या क्या बोलते हैं. नो, ग्रेटिट्यूड फील कहां से करते हो? वो दैट इज समथिंग डिफरेंट, राइट? जैसे कई लोगों की आदत होती है, जैसे आर्मी वाले लोग होते हैं ना, दे हैव बीन टॉट दिस सेंटेंसेस, आई एम थैंकफुल टू यू, थैंक यू सो मच, आई एम वेरी ग्रेटफुल. बट वो सिर्फ यहीं से होता है, एक परफेक्ट कम्युनिकेशन स्किल्स, दैट्स ऑल. बट ये कम्युनिकेशन स्किल्स क्या है, अंदर से ग्रेटफुलनेस फील नहीं करने देता आपको. अभी हम देखेंगे कि कैसे, अगर आप रियली में ग्रेटफुल हुए ना, जस्ट 3 मिनट्स, गिव मी ओनली 3 मिनट्स एंड देन यू विल सी, यू विल बी अ डिफरेंट पर्सन. क्लियर? आर यू रेडी? क्या आप लोग रात को सोए नहीं क्या ठीक से? इंसोम्निया तो नहीं है कई लोगों को, जो मैं अभी बोल डिस्कस कर रहा था? हाँ, स्लो रिस्पॉन्सेज है काफी. हाँ, अब देखो मैं कितने कमेंट्स कर रहा हूँ आपको. हाँ, कितने कमेंट्स कर रहा हूँ आपको, तो आपका एक फर्ज बनता है कि आप फास्ट रिस्पॉन्ड करें इसको, राइट? चलिए, तो आर यू रेडी नाउ? टेल मी, अगर आप सही ढंग से रेडी होंगे तभी मैं आगे बढ़ूंगा, वरना फिर आपको पता है ना कि ये नॉलेज बड़ी प्रेशियस है. हाँ, नॉलेज लेने के लिए भी यू हैव टू क्वालिफाई. कितने लोग इस बात को मानते हैं? कितने लोग मानते हैं, इन ऑर्डर टू गेट समथिंग यू नीड टू क्वालिफाई फॉर दैट, राइट? इसलिए तो जितने बड़े बड़े कॉम्पिटिशन होते हैं उसमें तुम्हें क्वालिफाई करना पड़ता है, सो दैट आपको वो मिल जाए वो चीज, राइट? तो बस इसको भी वैसा ही समझ लो आप. हाँ, एनीवे, चलो तो अब ऐसा करते हैं. And sir is asking question, you can just unmute yourself, answer sir's question and then mute yourself back, okay? All the participants. Okay, guys. Don't worry, we have another 30 minutes now, more than 30. So, abhi kya karte hain? Process karte hain, bahut hi badhiya. Instruction dhyan se sun lijiye, aapki back straight rahegi isme. Chashma agar kisi ka hai to side mein utar ke rakh do, Sister Sushmita ma'am, theek hai? एंड यहां से एक साउंड फाइल ऑन करूंगा मैं, जो भी इंस्ट्रक्शंस आए फॉलो करते चलना. बस ये है कि उसमें ये यहां से बोला जाएगा, ओके, नाउ थिंक अबाउट अ पर्सन हुम यू लव सो मच एंड फोकस ऑन योर हार्ट, राइट? बाकी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, कुछ भी नहीं है. हाँ, इंस्ट्रक्शन सबसे बड़ी ये है कि जो भी आपके ओपिनियंस है ना, राइट, एक बार उसको साइड में रख देना 3 मिनट के लिए. जो भी आपके ओपिनियंस हैं प्रोसेसेस के बारे में, चीजों के बारे में, या आप मुझे सुन रहे हो अभी 50 मिनट से 40 मिनट से, मेरे बारे में आपका कोई ओपिनियन बना होगा कि नहीं आता है इनको, नहीं आता, नहीं नहीं ऐसे ही है, पहले भी सुना था, ऐसे नहीं होता कभी, ये ओपिनियंस प्लीज कीप देम असाइड, राइट? ठीक है, आपको मुझसे कोई लेना देना नहीं है, आप सिर्फ प्रोसेस की बात करो. प्रोसेस सर्टिफाइड है. क्लियर? चलिए आंखें बंद कर लें और अभी मैं यहां से स्टार्ट कर रहा हूं. चेहरे पे मुस्कान बना के रखेंगे, आंखें नहीं खोलेंगे, कानी आंख से भी किसी को देखेंगे नहीं, ठीक? वाओ, सो वी आर स्टार्टिंग नाउ. आंखें बंद कर लें, आईज क्लोज्ड, एंड आई एम स्टार्टिंग दिस.
So keep your eyes closed. Feel the compassion, happiness, and the energy. Slowly and gradually, you can open your eyes. Abhi aankhe band karne ka agar man hai, to it's okay. There is no hurry. Take your own time. And now slowly and gradually you can open your eyes. Badhiya laga. Check your mind and body now, right? ये process करने से पहले कितने लोगों को कहीं थोड़ा pain था, भारीपन था, सिर में कहीं, पैर में, कहीं पे भी? Check that now. अभी नहीं है वो. और मुझे बता सकते हैं आप. मुस्कान, pain था कहीं? ओके. मतलब आप ही एक बार देखो पहले करने से. Back में pain था, but अब नहीं है. अब नहीं है. और रात में नींद पूरी नहीं हुई थी, वो भी कंप्लीट लग रही है. फ्रेश है अभी सभी? फ्रेश एकदम या नहीं? ये है जब आप ग्रेटिट्यूड फील करते हो इन ए राइट मैनर, राइट? वो वाला ग्रेटिट्यूड नहीं, आई एम वेरी थैंकफुल टू यू, आई एम वेरी ग्रेटफुल टू यू, नहीं ये नहीं है. ऐसे ओपन नहीं होता ये चक्र, इसका चाबी कहीं और है इसकी. That's the knowledge जो आपको जानना है. 3 मिनट ओनली ये आपने किया, ये 3 मिनट तो पूरे थे भी नहीं. 2 मिनट 58 सेकेंड. 3 मिनट में कोई दुनिया का चीज आपका बैकपेन ठीक नहीं कर सकता है. मैं ये नहीं कह रहा कि ये परमानेंटली ठीक हो गया है, मैं ये नहीं कह रहा, राइट? लेकिन अभी आप जिस स्टेट ऑफ एनर्जी में हो ना, अगर इस एनर्जी में, ग्रेटफुलनेस में आप हमेशा रहोगे ना, तो ये बैक पेन भी हमेशा के लिए ठीक रहेगा. गॉट माई पॉइंट? ओके. आप में से जल्दी कोई एक्सपीरियंस अपना शेयर कर सकते हैं, फिर आगे चलते हैं हम. हाँ, कोई एक दो अगर बोल के बता सके जो हमारे पर्दे के पीछे छुपे हुए हैं, कुछ हमारे साथी जो लेट के देख रहे होंगे पैर ऊपर करके, इट्स ओके, डोंट वरी, कोई बात नहीं, किसी भी तरीके से आप करें, बट एक्सपीरियंस शेयर करो एक बार कोई. लिख के भी आप इसमें चैट में भी बता सकते हो. आई फील लाइट हेडेड, वेरी गुड. ओके, चलिए. ओके, बिकॉज टाइम हमारे पास थोड़ा सा कम है, इस करके मैं ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं ले रहा हूं अभी. राइट. सो अभी आप एक काम करें, अपने हाथ को ऐसे करें, ये वाला. मैं जरा अपना ये फिल्टर हटा देता हूँ बिकॉज मुझे अपना पूरा हाथ शो करना है. एंड यस, ये देखिए, ये हाथ का सेंटर यहाँ पे है. हाँ, सेंटर. सेंटर एक बार देखो कहाँ पे, बिल्कुल बीच में, अंदाजे से आप ये लगाओ, राइट? एंड इस सेंटर को प्रेस करो. प्रेस कैसे करना है? ऐसे प्रेस नहीं करना, ये ऐसे अंगूठे को बिल्कुल खड़ा करके देखो, ऐसे परपेंडिकुलर करके इसको प्रेस करो. इतना प्रेस करो जितना आप इसको दबा सकते हो और जितना सहन कर सकते हो. करो स्टार्ट. सिमरन, प्रेशर अच्छा देना, जितना आप बियर कर सकते हो, और बियर करने से भी 1% ज्यादा. हाँ, कितने लोगों को यहां पे दर्द हो रहा है? मैं वापस आता हूं एक बार. ऐसे हाथ खड़े कर लो जिनको दर्द हो रहा है. हाँ, मतलब अनयूजुअल पेन, जैसे मुझे तो बिल्कुल नहीं हो रहा है यहाँ. हाँ, ठीक है. ओके, चलो दूसरे वाले पे भी आ जाओ फिर, ये वाले पे. अच्छे से दबाओ इसको, बढ़िया. और बताइए, दर्द हो रहा है इसमें? हाँ, ओके. ऐसे ऐसे कर दो, दर्द हो रहा है तो. हाँ, बिकॉज हाथ उठा नहीं पा रहे कई लोग. अरे सभी लोग हैं तो.
ओके राइट रिलैक्स। तो जिन लोगों के दर्द हो रहा था उनको स्टमक की इन्फेक्शन, स्टमक की बीमारियां, डाइजेस्टिव सिस्टम, राइट। इफ गर्ल्स आर देन देन मंथली साइकिल्स में कोई दिक्कत एंड आपका इसमें जो इंसोम्निया, राइट। ये सब कुछ इश्यूज आपको डेफिनेटली मिलेंगे, यस। क्योंकि यहाँ पे दर्द होना उसी को इंडिकेट करता है। हाँ, एंड देयर आर एटलीस्ट 30 प्रॉपर्टीज ऑफ दिस पॉइंट, 30, 30, राइट। अगर मैं आपको सारी बताना शुरू कर दिया तो उतना टाइम अपने पास नहीं है एक्चुअली। तो आपको अगर ये यहाँ पे दर्द हुआ लगाने से तो बर्निंग सेंसेशन बॉडी में होगा, पेन रहता होगा फिंगर्स और टोज में, राइट, नेवल रीजन में पेन रहता होगा, और गैस्ट्राइटिस होगा, एब्डोमिनल पेन, चेस्ट बर्न, हाइपर एसिडिटी, लेग पेन, बैकिक, डायबिटीज, चिकन पॉक्स, ब्रेथलेसनेस, थाई पेन, यस। जितने लोगों ने हाथ खड़ा किया था ऐसे ऐसे करके, उनके कोई एक या ज्यादा इश्यूज हैं, यस और नो? इसका मतलब आपका ये जो नेवल चक्र है ना, ये आउट ऑफ बैलेंस है। सो ये इसको पहले तो ठीक करना पड़ेगा। कैसे ठीक होगा ये? ओके, अभी आप क्या करें, पहले तो आपने ऐसे मजाक में किया था इसको, राइट। अब इसको थोड़ा सजगता के साथ करेंगे। जब भी आप इसको ऐसा दबाएं, राइट, अब गर्ल्स हैं तो नेल्स थोड़ा सा, आई कैन अंडरस्टैंड, थोड़ा सा बड़े होंगे, मैं अज्यूम कर लेता हूँ ये। इन दैट केस आप पेन से भी दबा सकते हैं इसको, राइट। मेरे पास मेरा इंस्ट्रूमेंट है जिसको, जिसका नाम जिमी है, ठीक है, और उसको बिल्कुल सेंटर में रख के आप इसको ऐसे करके दबाएं या पेन से दबा लें। हाँ, प्रेशर वहां तक ले जाएं जितना आप बियर कर सकते हो, और 1% ज्यादा थोड़ा सा। हाँ, चेहरे पे मुस्कुराहट रखें नकली वाली। देखो ये दुनिया कैसी बना दी है ना, मैं नकली मुस्कान बोलता हूँ तो आप रियली में मुस्कुराते हो अच्छे से, राइट, और मैं असली मुस्कान बोलने के लिए बोलता तो कोई नहीं मुस्कुराता। ये वर्ल्ड ऐसा बना दिया गया। इट्स ओके, कोई बात नहीं, इसको रिलीज कर दो, ठीक। दूसरे पे फिर आ जाओ, इसको बीच में से दबाए। कामिल मुझे टाइम बता देना कितना है, बिकॉज सेशन लेट स्टार्ट हुआ था तो आई डोंट नो कि कितने बजे स्टार्ट हुआ था एग्जैक्टली, एक बार मुझे आप बता देंगे मुझे, ठीक है। स्टार्टेड एट 10:20 सर। 10:20, तो हमने कितने की बात की थी कि सवा घंटा तो चलेगा ही, है ना, राइट। यस सर। हाँ, तो सवा घंटा कितना हुआ, मेरा मैथ्स वीक है तो बोल के बता देना मुझे प्लीज। वी स्टिल हैव 15 मिनट्स एंड देन वी कैन टेक क्वेश्चन आंसर्स। 15 मिनट्स, हां, 15। यस ओके राइट, ठीक है, 15 मिनट्स। सो जब आप इसको करते हो ना तो आपका नेवल चक्र बैलेंस होता है। हाँ, देयर आर मेनी अदर वेज बट ये मैं आपको, चूंकि इस लेक्चर में इतना ही हो सकता है, और इसको हल्के से आप जैसे आप दबाया है ना ऐसे दिन में एक बार 15 सेकंड्स के लिए आप दबा लेना, और दबा के ऐसा नहीं कि इसको ऐसे ऐसे करते रहो गया, घुमाते रहो गया, प्रेशर रिलीज कर, नहीं, एक बार दबा लिया तो बस दबा लिया, राइट, 15 सेकंड्स के लिए एंड देन रिलीज, ठीक। तो ये नेवल के आसपास के जो भी डिसऑर्डर्स हैं ना आपके, उसमें इट विल हेल्प यू इन ए बिग मैनर, राइट। फिर जो मैंने आपको बताया था ये उंगली के जो बिल्कुल नीचे होता है यहाँ पे, हाँ, ये पॉइंट, ये वाले, इसको दबाते रहो आप, जैसे मैंने पहले भी बताया था, ऐसे दबाए रखो 10-15 सेकंड, फिर छोड़ दो, जब भी याद आए दबा लो अपना, राइट, ऐसे करके। फिर दूसरे वाले से, ये अगर आप घर में बैठे हैं तो ये पैरों की जो लास्ट उंगली है छोटे वाली एकदम पिंदी सी वो वाली, उस पे भी पॉइंट होता है ये, तो एट द एंड ऑफ जो स्मॉल फिंगर है आपका ये पॉइंट रहता है, राइट। तो आप देखेंगे कि आप वैसी खुश रहना शुरू कर दोगे, वैसी एनर्जेटिक रहना शुरू कर दोगे। हाँ, ये अंदर की चीजें हैं, राइट, ये हैप्पीनेस आपको बाहर से नहीं मिल सकती है, ये मैं आपको बताऊं। हमारी सेंसेस सबकी बाहर की तरफ है कि मुझे ये मिल जाए तो खुशी मिल जाए, मेरे को ये शो मिल जाए तो वाह मजा आ जाए,
दैट हैप्पीनेस इज टेम्परेरी, उसको बोलते हैं तामसिक हैप्पीनेस, जो टेम्परेरी टेम्परेरी है, शॉर्ट टर्म में हैप्पीनेस देगी, लॉन्ग टर्म में वो उतना ही आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगी. यस और नो? आप लोगों में से कितने, स्पेशली गर्ल्स, कितने लोग हॉरर मूवी देखने के जबरदस्त शौकीन है? हॉरर मूवीज. श्रिया, ओके. अच्छा भाई, बाकी लोग अभी तो ऑन कर लो वीडियो. कुछ आपको बताने जा रहा हूं मैं. नंदिनी, वेरी गुड. सुष्मिता मैम भी, वाओ. अब मेरी एक बात मान लेना प्लीज, कभी भी हॉरर मूवीज मत देखना, राइट? करती क्या है वो, हॉरर मूवीज इमीडिएटली आपका इम्यून सिस्टम को डाउन कर देता है, इमीडिएटली. और इस बॉडी का इम्यून सिस्टम अगर डाउन हो गया ना, फिर आप क्या करोगे, खांसी जुगाम से ही आप एडमिट हो जाओगे हॉस्पिटल में जाके. और ये मैं एक छोटा सा नुकसान बता रहा हूँ बस इसका, ये. और दूसरे नुकसान तो पता नहीं कितने हैं. ये भगवान, आप देखेंगे कि आपको अंधेरे से में जाने में डर लगेगा. यस, अंधेरा चाहे आपके कमरा भी क्यों ना हो जिसमें लाइट ऑफ है. यस, कितने लोगों को ऐसा होना शुरू हो गया है वो करने के बाद. इट मीन्स ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है बाकी चीजों के लिए. इसीलिए चूंकि इन लोगों का तो काम ऐसे चलता है ना, नेटफ्लिक्स एंड कंपनी का, तो आप लोगों से मतलब नहीं है इनको, इनको अपने व्यूअरशिप से मतलब है. ये तो आपको पता नहीं क्या क्या दिखा देंगे, वो दिखा भी रहे हैं. हाँ, जबरदस्त, इतनी भयानक गालियां. मतलब हम लोग जब कॉलेज में थे, स्कूल में थे, तो हमारा गालियों का स्टॉक थोड़ा पुराना हो गया था. तो मैं सोचा जरा देख लूं, लॉकडाउन में फ्री भी था, तो चार पांच सीरीज देख ली, उसमें मैं नोट कर लिए सारे. वाह बढ़िया, एकदम फर्स्ट क्लास. और आप देखोगे कि आपके स्पीच पैटर्न में भी वो एक्सप्रेशन, वो गालियां कहीं ना कहीं आना शुरू हो गए हैं. ये सुनो, आप बता सकते हो इनर सर्कल्स में जब आप बोलते हो, दैट इज योर स्पीच एक्सप्रेशन, राइट? आपको मैं बताऊं, जब भी व्हेनेवर यू स्पीक समथिंग ना, राइट, आप इस बात को ध्यान से सुनना, जब भी आप कुछ बोलते हो, वो बोलते हो यहां से, राइट, गले से, इस चक्रा से बोलो, ये चक्रा है स्पेस का, ये सब कुछ जाके स्पेस में स्टोर होता है आपके अकाउंट में. एंड इट रिफ्लेक्ट बैक, पक्का रिफ्लेक्ट बैक करेगा. इसलिए थोड़ा सा इसके बारे में वॉचफुल हो जाओ. ये जगह ग्रेटिट्यूड की जगह है, राइट? हर एक चक्रा पे देयर आर टू इमोशंस, एक होती है नेगेटिव, दूसरी है पॉजिटिव, राइट? आपके जो नेवल चक्रा है उस पे नेगेटिव है अग्नि, राइट, जेलसी, पॉजिटिव है क्या, विजडम. क्लियर? अब अगर आप ये सब शोज या जितना एक्सटर्नल वर्ल्ड है, इसकी आज के दिन डार्विनियन वर्ल्ड बोलता हूं मैं इसको, इसका एक ही ऑब्जेक्टिव है कि आपको जेलसी की तरफ लेके जाना. यस, इसको जानने के लिए कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको. क्लियर? व्हाट अबाउट द विजडम? यहां पे आप आ जाओ, यहां पे ये किसका है, ग्रेटिट्यूड का है या पेन का है? नेगेटिव इमोशन क्या होते हैं यहाँ, पेन की होती है. पॉजिटिव क्या है, ग्रेटिट्यूड की है. द होल वर्ल्ड हैज बीन डिजाइन्ड टू पुट यू इन ग्रेटिट्यूड ऑफ द पेन. टेल मी, पेन, यस और नो? ग्रेटिट्यूड तो सिर्फ यहीं तक सिखाया गया कि इससे नीचे ना आ जाएं, इससे नीचे आ जाएंगे तो फिर मुस्कान आज डॉक्टर को विजिट नहीं करेगी, मेरे कमर में पेन हो रहा है, कमर में दर्द हो रहा है, तो डॉक्टर की तो फीस मारी गई ना. और उसके साथ कितने लोग बैठे हुए हैं, दवाई वाले हैं, वो बाहर आजकल तो वो क्या बोलते हैं, रेस्टोरेंट्स भी अंदर हो गए, पार्किंग वाले भी फीस लेते हैं. यस और नो? सो मैनी, पूरा इकोसिस्टम है. तो उस इकोसिस्टम को आपने दुश्मन बना लिया. इसलिए इस आउटर वर्ल्ड से एक्सपेक्ट मत करना कि आपको ये दो सुकून के पल दे देगा. नहीं, नहीं दे सकता, कभी नहीं दे सकता. अगर किसी ने दे भी दिया दो सुकून के पल, वो आगे लॉन्ग टर्म में वो बड़ा भयानक साबित होने वाला है. देखना, कल अभी ये डॉक्टर अमरीश जानते होंगे, वो मैंने मीडिया ग्रुप पे, हमारे किसी ने, एक शायर है हमारे बहुत बड़े मीडिया ग्रुप पे, तो वो शायरों का तो काम इसी से चलता है ना, मतलब कोई छोड़ के चला गया, उसके गम में लिख दिया, किसी ने धोखा दिया, उसके गम में लिख दिया, तो वो लिखते रहते हैं. मैंने कहा कभी ग्रेटिट्यूड और अनकंडीशनल लव के बारे में भी लिख दो, राइट, वो ज्यादा बढ़िया रहेगा. तो उसने कहा हाँ सर, ये इसके बारे में मैं लिखता हूँ. तो मैंने कहा ये सेपरेशन वगैरह है ना, ये लॉन्ग टर्म में अच्छा रहता है. अब मेरे से कुछ ग्रुप में नाराज हो गए कुछ लोग, सेपरेशन कैसे अच्छा हो सकता है, सेपरेशन अच्छा होना क्यों भाई, कि सेपरेशन इज अ पार्ट ऑफ लाइफ ना.
आपका ऑब्जेक्टिव क्या है लाइफ में, दुखी रहने का है या खुश रहने का है? हाँ जी, खुश रहने का है। अच्छा, तो सेपरेशन को के चलते रोते रहो तो फिर खुश कहाँ से हुए, हैप्पीनेस कहाँ है तुम्हारी? सर ऐसे थोड़ा होता है, ऐसे नहीं होता। तो हाँ बढ़िया है, बिल्कुल डार्विनियन किड्स हैं फिर सभी के सभी, डार्विनियन प्रिंसिपल्स को बढ़िया से फॉलो करते हैं। जितने एजुकेटेड उतने मूर्ख, सिंपल सी एक वो है। जितना बच्चा है ना, जितना अनपढ़ है, इवन गांव वाला, राइट, आपको पता है मेंटल जो डिजीज रहती है वो गांव वालों को नहीं रहती है, वो हमारे आप जैसे पढ़े लिखे वाले लोग। जितना ज्यादा एजुकेटेड हो गए ना, जितना ज्यादा साइंटिस्ट बन गए, रिसर्च पब्लिकेशन आ गई, अवार्ड्स मिल गए, वो जैसे अब बुके वुके तो नहीं मिलते, फोटो वोटो पहले खींचते थे बुके डाल के, हाँ आई हैव बीन ऑनर्ड बाय दिस एंड दिस दैट करके, ये ऐसे लोगों को ज्यादा होते हैं। आप समझे मेरी बात को? मैं ये नहीं कह रहा कि सेपरेशन करो, राइट, बट भाई हो ही गया तो क्या है, मौज करो ना, कोई बात नहीं, दुनिया में थोड़े पार्टनर्स मिलेंगे तुम्हें क्या, पीपल आर क्राइंग एक्चुअली, उनके भी सेपरेशन है तो कोई बात नहीं, इट्स ओके। मैं जैसे एक बात बता रहा हूँ आपको, हाँ मैं एक आइडिया दे रहा हूँ आपको, क्लियर, राइट। चलिए तो अभी आप क्या करेंगे, अपने हाथ को फिर ऐसे ले आइए, आप क्या करेंगे, ये वाला पॉइंट है ना, ये वाला जो लास्ट की छोटी उंगली वाला है, और ये एक आपको देखना, नेचर ने एक क्रीज दिया है यहाँ पे, हाँ क्रीज, इस क्रीज के बिल्कुल नीचे ऐसे जस्ट टच मत करना, बस बिल्कुल हल्के से थोड़ा सा नीचे करके इस पॉइंट को दबाओ, अपने अंगूठे से ही दबाओ ऐसे करके, अंगूठा परपेंडिकुलर होना चाहिए। अगर मैं ऐसे दबाऊंगा तो ये है जगह मेरी ऐसे दबाने की, ये वाला, कितने लोगों को इसमें दर्द हो रहा है? अब मैं चाहूंगा कि हाथ आप इसमें ना उठाओ, बिकॉज आई विल एक्सप्लेन यू समथिंग, राइट। अच्छे से दबाओ पहले तो, बढ़िया से, और आप देखो कि नॉर्मल प्रेशर जब आप डालते हो तो उसमें भी दर्द हो रहा है क्या? कितने लोगों को दर्द हो रहा है? ये बच्चों को नहीं होगा, शायद बड़ों को, जैसे अनीता मैम हाथ उठा रही हैं, सुष्मिता मैम उठा रही हैं, यस, ये सर्कुलेटरी सिस्टम का पॉइंट है, राइट। या तो आपको कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ठीक है, या कोई 10 साल के बाद शायद कोई हार्ट डिजीज का इंडिकेशन है, राइट। बीपी का भी पॉइंट है ये, यानी इंडिकेट करता है कि आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल नहीं है, हार्ट की पेल्पिटेशन भी शायद थोड़ी थोड़ी कभी भी हो सकती है, राइट। अनिता मैम है कुछ ऐसा? दुख रहा नहीं है। अच्छा, वेरी गुड। जिन लोगों ने हाथ खड़ा किया था उनसे पूछना चाहता हूँ मैं, हाँ सुष्मिता मैम आपने किया था शायद, हाँ कुछ ऐसा है अभी, या आवाज नहीं आ रही आपकी, आप लिख दीजिए इसमें, आवाज नहीं आ रही आपकी, हाँ आप अनम्यूट हैं, हाँ अनम्यूट तो नहीं है जी, मुझे ब्लड प्रेशर की तो प्रॉब्लम है, ओके, और क्या पूछा आपने? बस ये सर्कुलेशन से रिलेटेड, जैसे पेल्पिटेशन हो सकता है, कुछ हार्ट का इश्यू हो सकता है, किसी भी टाइप का, कभी-कभी ऐसा लगता है कि हार्ट सिंक हो रहा है, यस, ठीक है, दिस इज अवर एंशिएंट नॉलेज, कुछ पूछने की जरूरत नहीं है, वो जहां चीख मारा वो बस वहां पे है ही है वो गड़बड़, राइट। आप समझे बात को मैं जो कह रहा हूँ आपको? और मजे की बात है, ये सिर्फ ऐसा नहीं कह रहा हूं कि मैं, हाँ यहाँ से पता चल जाता है, नहीं, ये क्यूरेटिव पॉइंट भी है। हम ट्रीटमेंट जो करते हैं ना वो इसको करते हैं प्लस कॉम्बिनेशन ऑफ मेनी पॉइंट्स, सो देयर आर मोर देन 40 पॉइंट्स इन योर 40 इन दिस 40 इन दिस हैंड और दोनों पैरों में 40 40, देयर आर 16 160 पॉइंट्स है पूरा बॉडी में, राइट, और मेरिडियन पॉइंट्स है 400। यू टेल मी द सिचुएशन कि किस चीज का उसके अंदर इलाज नहीं है, चाहे आपकी ये वाली प्रॉब्लम है, चाहे बॉडी की प्रॉब्लम है, वाइब्रेशनल है, एनीथिंग एनीथिंग मतलब एनीथिंग, समझ में आया? हाँ, जिन लोगों ने यहाँ पे हाथ ऐसे करके दर्द हुआ होगा उनको थोड़ा थोड़ा डिप्रेशन की टेंडेंसीज भी आप नोट कर सकते हो, देखना, ओके। अब यहाँ पे ऐसे करो, ये सारे के सारे कम्युनिकेशन में हेल्प कर रहे हैं आपको, ये पूरा ये
इस चक्रा से जुड़ा हुआ मामला पूरा है और नाभि चक्रा से, नेवल चक्रा से, राइट? कैसे जुड़ा हुआ है वो टाइम अभी नहीं है बताने का, बस आप करते जाओ इसको। ये वाला पोर्शन आप यहाँ पे देखो, अगर मैं निशान लगा दूं तो दिस इज द पॉइंट, राइट? यहाँ पे इसको आपने कैसे दबाना है, ये दूसरे पीछे से जाके इसको पकड़ लो। जैसे मान लीजिए मैं करूंगा तो आगे से ये इस पे अंगूठा रख के और इसको टुवार्ड्स द इनर बोन ऐसे करके दबाऊंगा इसको मैं, बिकॉज ये अंगूठे की बोन नीचे आ रही है ना यहाँ पे, ये वाली, तो मैं इस पे हाथ रख के इसको अंदर की तरफ दबाऊंगा। यस, अब गर्ल्स को ऐसे पेन होगा भयानक वाला। अच्छे से दबाओ, बढ़िया से, क्लियर है ना सबको पॉइंट? हाँ हाँ, वेरी गुड। पीछे से इसको सपोर्ट कर लो अंगूठे से, ताकि एक फोर्स इसका डबल से अच्छे से लगा सको। कोई ने फेस नहीं बनाया, थोड़ा ऐसे ऐसे करने का, ऐसे प्लीज करो ना ऐसे करके। कितने लोगों को यहाँ पेन है, मतलब अननेसेसरी पेन, ऐसे ही लगाने पे ही हो गया? है क्या? यस, जिन लोगों को है उन लोगों का मैं क्या बताऊं आपको। ओके, चलो मैं ऐसे बोलता हूं इसको, कुछ मैं आपको सिम्टम्स बता देता हूं। आपका थायराइड इम्बेलेंस है भाई, हाँ, ज्वाइंट पेन रहता है आपको, ज्वाइंट की स्वेलिंग रहती है और बॉडी में ठंडा गर्म हो जाता है ऐसे ही, और वजन आपका बीएमआई आउट ऑफ बैलेंस है, फिर कॉन्स्टिपेशन, स्टमक के इश्यूज आपको होंगे, इंसोम्निया भी इसमें एक साथ में जुड़ा हुआ है, लॉस ऑफ हेयर्स एंड मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स अगर फीमेल्स में हैं तो, एंड आपका ड्राइनेस ऑफ द स्किन, ये कुछ मैंने बताया आपको, सारे नहीं है इसमें, कुछ, लिस्ट इज वेरी लॉन्ग, राइट? जिन लोगों का यहाँ पे दर्द हुआ था, जो जो भी मैंने बोला, कोई एक या दो है उनमें? यस, ये वाला 30.30 है प्रॉपर्टीज उसकी, 30 प्रॉपर्टीज, इसीलिए योर थायराइड शुड बी बैलेंस। थायराइड ऐसा ग्लैंड है, और आपको मजे की बात में बताऊं, ये जो आपका एरिया है ना यहाँ पे थ्रोट वाला, दिस इज द सीट ऑफ थायराइड। ये सेवन चक्रा जो एंशियंट पुरानी बुक्स में लिखे हुए थे ना, दीज आर नथिंग बट द सीट ऑफ एंडोक्राइन ग्लैंड्स। एलोपैथी अभी 200 साल पुरानी है, 200 साल पहले उनको पता चला इसके पीछे थायराइड होता है, उसका ये फंक्शन है। हाउ दीज पीपल न्यू 2000 ईयर्स अगो, ये एग्जैक्टली चक्रास जो भी जहां जहां भी बैलेंस है बॉडी में दिखाए ना आपको सेंट्रल लाइन में, ये वहां पे है जो जो भी आपकी एंडोक्राइन ग्लैंड्स की पोजिशन होती है, जो भी सिक्रीशन होता है ना बॉडी में, जिसकी वजह से आपका सारा काम चलता है बॉडी का, वो एंडोक्राइन ग्लैंड्स की वजह से होता है। थायराइड इज द सीट ऑफ थ्रोट, यहाँ पे बैठता है पीछे, थायराइड एंड पैराथायराइड, आपने बायोलॉजी थोड़ी सी पढ़ी होगी, राइट? ये बैलेंस रहना बहुत जरूरी है, सो दैट आप ग्रेटिट्यूड भी फील कर सको, सो दैट आप अच्छे से कम्युनिकेट भी कर सको। कम्युनिकेशन का मतलब ये नहीं है, आप बोलेंगे कि सर ये टेलीविजन एंकर्स आते हैं आप बहुत अच्छे कम्युनिकेटर्स होते हैं, लेकिन इनकी पर्सनल लाइफ देखा है आपने? पर्सनल लाइफ देखा है इनकी? नहीं, देखना भी मत, कभी देख नहीं पाओगे आप, ठीक है ना? तो मैं बात कर रहा हूँ बैलेंस की, अभी हम बस फिनिश करने वाला हूं मैं एक मिनट में, उसके बाद क्वेश्चन लूंगा। तो बैलेंस की बात कर रहा हूं मैं, राइट? मैं ये नहीं कर रहा कि आप तराजू का एक तला ऐसे झुका दो कि बस मेरे जैसा तो कम्युनिकेटर नहीं है कोई, हाँ बन जाओगे आप, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन दूसरे वाला जो पल्ला है ना वो आपको जीने नहीं देगा फिर, और फिर देन उसके बाद की लाइफ बड़ी एक स्ट्रगल में बीतेगी आपकी, ठीक है? तो ये रिफ्लेक्सोलॉजी इज नथिंग बट द गेम ऑफ पॉइंट्स, राइट? तो मैंने आपको थोड़ा सा इसमें बता पाया हूं, क्योंकि कम्युनिकेटर्स के लिए था, कम्युनिकेटर्स के लिए यही पॉइंट्स होते हैं, राइट? इसके बाद अगर कोई क्वेश्चन है आपका तो आप मुझे पूछ सकते हैं अभी, ठीक है डॉक्टर अमरीश? हाँ, राइट? जी सर, इंडीड इट वाज अ वंडरफुल सेशन एंड आई पर्सनली लर्नड सम न्यू थिंग्स टुडे एंड रिकॉलिंग दैट स्कूल प्रेयर वाज अ मेजर टेक अवे फॉर मी एंड वी वुड लाइक टू थैंक यू सर फॉर गिविंग अस द interactive, informative, and enlightening insights about the reflexology. Now, I would like to take some questions that have been posted during the workshop.
And sir, you talked about chakras, and so many participants have asked one similar question, that is, how can we strengthen our chakras? हाँ, तो चक्रास को बैलेंस करने के लिए, स्ट्रेंथन नहीं, बैलेंस करने के लिए, ठीक है ना? बिकॉज़ कईयों के चक्रास ओवर एक्टिव रहते हैं ना, तब भी दिक्कत होती है. दे शुड बी बैलेंस्ड, ठीक है ना? नाइदर दे शुड बी वीक, नाइदर दे शुड बी स्ट्रॉन्ग, दे शुड बी बैलेंस्ड, राइट? तो चक्रा बैलेंसिंग का देखो क्या रहता है कि ओके, मैं बेसिक सिंपल तरीका आपको बताता हूँ. जब भी आप कभी बैठ जाएं आराम से आंखें बंद करके, सबसे पहले तो ना वो कहीं भी आपको नेट पे इमेज मिल जाएगी चक्रास की, राइट? तो अपनी बॉडी में देख लीजिए. सबसे पहला होता है जो स्पाइन के बेस पे, राइट? स्पाइन के बेस पे, दैट इज मूलाधार चक्रा. उससे 4 इंच ऊपर, जस्ट बिहाइंड द जेनिटल्स, होता है आपका स्वाधिष्ठान चक्रा. सेकेंड, थर्ड होता है आपका नेवल चक्रा, राइट? फोर्थ होता है आपका हार्ट चक्रा, राइट? और फिर होता है आपका ये वाला यहाँ पे थ्रोट चक्रा, राइट? फिर होता है ये आईब्रोज के बीच में, और फिर होता है यहाँ यहाँ पे जो आपका ये भवरा सा होता है ना, यहाँ पे वो चोटी पहले करते थे लोग जो वहां पे, राइट? ये 7 चक्रास हैं, राइट? और एक और ऊपर, उससे ऊपर होता है, उसके बारे में छोड़ दीजिए, वो पाणिनी चक्रा है. तो इन पे जस्ट आप क्या करेंगे, बस इस पे थोड़ा सा आप ध्यान ऐसे करके आंखें बंद करके अपना ध्यान वहां पे लेके, उसी जगह पे लेके जाके कुछ देर बैठ के आप यू फील हैप्पी, बस हैप्पीनेस से उसको देखो, राइट? मैं आपको बहुत बेयर मिनिमम बता रहा हूँ, राइट? या आपका कोई भी मंत्र अगर है, जो भी आप जैसे महामृत्युंजय मंत्र कई लोग घरों में बोला जाता है, राइट? तो आप आंखें बंद करके उसको बोल लो हर एक चक्रा पे, और बोल के जस्ट स्टे देयर एंड फील द, यू नो, फील द एनर्जी देयर, देन मूव टू द नेक्स्ट. वहां पे कुछ देर बोलो, कुछ रहो, फिर ऐसे करके, सिंपलेस्ट वे है, कुछ भी नहीं करना है इसमें. लेकिन सबसे बड़ी बात है ग्रैटिट्यूड में रहो. कम्युनिकेटर्स को ग्रैटिट्यूड होना चाहिए अंदर से, दिल से, अंदर से, राइट? मुस्कान, आपके अभी कमर में दर्द वापस तो नहीं आया? चेक करो, नहीं आया ना? हाँ, इसका मतलब ये है कि ये चीजें परमानेंट हैं, राइट? इंस्टेंट हैं, परमानेंट हैं, क्लियर? अदरवाइज आ जाना चाहिए था, अभी तो 10-15 मिनट हो गए उस बात को. यस, वापस आ जाना चाहिए था, नहीं आएगा. ओके, और क्वेश्चन कोई? यस सर. Another important question that has been asked by Sukhya Mirza, she is a first year student at DME Media School. She is asking, which chakra represents our ability to be fully connected spiritually, and how chakras are related to yoga? And she is also asking, do we need reflexology expert, or can we do it ourselves? Okay, so you need an expert for that, for teacher hona chahiye. बिकॉज अनफॉर्चुनेटली क्या है कि ये चीजें इतनी आसान मानी गई हैं लोगों के द्वारा कि इसको कोई भी करना शुरू कर देता है. ऐसा नहीं है, राइट? हाईली स्पेशलाइज सब्जेक्ट है, क्लियर? उसमें ऐसा भी देखा गया है, कुछ लोग अपने यूट्यूब देख के इन चीजों को करते हैं, सेल्फ उसमें चले जाते हैं. नो, कभी नहीं. अच्छा, मुझे बताइए, जितनी भी मेडिसिन हैं, राइट, मेडिसिन कंपनीज बनाती हैं, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर लेते हो क्या आप? नहीं लेते, ठीक है ना? अब बस इसी चीज से समझ जाओ आप, राइट? देर आर मेनी आसनास, मेनी प्रैक्टिसेस. तो क्या किसी योगा टीचर की प्रिस्क्रिप्शन के बगैर हम लेंगे उसको? जो लोग लेते हैं वो सफर करते हैं, राइट? जो चीज आपको तुरंत आसान आराम दे सकती है, अगर वो थोड़ी सी भी इधर उधर हुई ना, तो आपको फिर नुकसान भी कर सकती है. यस नो, देर आर फेटल मेरिडियन पॉइंट्स. पता है आपको, ये मेरिडियन पॉइंट है ना यहाँ पे, ये आज्ञा चक्र में, राइट? फेटल मेरिडियन पॉइंट है, राइट? ये यहाँ पे अपांग मेरिडियन पॉइंट है, फेटल है, राइट? अगर इस पे थोड़ा सा भी कुछ गड़बड़ हो गया, तो गड़बड़ हो सकती है. इसीलिए ये चीजें हमेशा, हमेशा मतलब हमेशा, ट्रेन्ड प्रैक्टिशनर के स्टार्टिंग में ही होना चाहिए. और आज के दिन क्या कमी है भाई ट्रेन्ड प्रैक्टिशनर्स की? पहले तो, आज से 10 साल पहले बोलते तो आप कोई नहीं मिलता था, अब तो इतने लोग हैं, ट्रेन्ड है आपको बताने वाले, क्लियर? तो आप उनके थ्रू जाइए. यस, हर चक्रा का एक कॉरस्पॉन्डिंग योगासन है, राइट, जो उसको एक्टिवेट करता है. यस, आपको वो भी बता देगा, कोई बड़ी बात नहीं है ये. चलिए, और अनदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन रेफरेंस टू दैट एवरीथिंग हैज गॉन ऑनलाइन. मुन्ना सैफी, अनदर फर्स्ट ईयर स्टूडेंट, हैज आस्क्ड, स्क्रीन टाइम सिटिंग इन फ्रंट ऑफ लैपटॉप्स फॉर वर्क
classes and have no other, we don't have other options, what we can do to take care of our overall health? Okay, right. आप लोगों का कितना स्क्रीन टाइम है डेली ऑन एन एवरेज स्टूडेंट्स का, कोई बोल के बता सकता है कितना होगा? 5-6 घंटे? सर मोर देन 5 to 6 hours. 5 to 6 hours. मेरा 10 hours के आसपास का है. सर यस सर, मेरा 10 hours का है और कई साल से है. ये मेरे कलीग्स हैं अमरीश सर, वो जानते हैं. अपना तो लाइफ ही सुबह लैपटॉप ऑन. हाँ सॉरी, मेरा तो ऑन एन एवरेज 13-14 घंटे रोज का है और सालों से. वेरी गुड. हाँ ऐसा है सबका, राइट. मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है इससे, तो मेरा पोस्चर इशू नहीं है कभी, मेरा चश्मा उतने को है. लेकिन वो आपका बस वही है ना, आप लेट के पैर ऊपर करके सिर नीचे करके वो देखते हो उस चीज को, दैट इज द प्रॉब्लम. स्क्रीन टाइम प्रॉब्लम नहीं है. आज के दिन लैपटॉप की स्क्रीन भी फ्रेंडली है काफी, ठीक है ना, सब कुछ है. बट आपका पोस्चर सीधा है क्या? क्या आपका लाइन ऑफ साइट जो है वो लैपटॉप के उस पे आ रही है क्या? या आप अपना सोफे पे ऐसे दोनों पैर आगे फैला के उसके ऊपर लैपटॉप को रखे हुए हैं? दैट इज नॉट एट ऑल ए गुड पोस्चर. लाइन ऑफ साइट भी नहीं है, पोस्चर भी ठीक नहीं है. और अगर जिन लोगों को थाइस पे लैपटॉप रखने की आदत है, वो वेरी सून दे विल बी हैविंग द डिजनरेशन ऑफ थाई मसल्स एंड सेक्सुअल ऑर्गन्स पे भी वो उल्टा असर डालता है अगर प्रोलॉन्ग हो जाए तो इसका एक्सपोजर. क्लियर? सो देयर शुड बी नो कॉम्प्रोमाइज, राइट? नो मतलब नो कॉम्प्रोमाइज. छोटे से छोटा काम भी मैं अपने टेबल पे बैठ के करता हूँ, राइट? और बिल्कुल चेयर को ऐसे बिल्कुल सीधा रखते हैं, स्पाइन ऐसे स्ट्रेट रहती है. आप 10 या 12 घंटे के सारे दिन लगे रहो, कौन वो मना करता है आपको? ठीक है ना. नाउ वी हैव क्वेश्चंस फ्रॉम द फैकल्टी मेंबर्स आल्सो. मिस्टर प्रमोद कुमार पांडे इज आस्किंग, there is a vicious circle wherein stress is taking over, bringing down the productivity and ultimately procrastination of it, and it keeps going on. How we can break this circle and increase the productivity in general, what should be the mindset? Abil, ye Pramod ko samne camera pe aake puchna chahiye na, tumhare behalf pe kaise puchhe? नहीं सर, एक्चुअली मेरा ना कैमरे का इशू है, सब जानते हैं, मैं उसको फिक्स कर रहा हूँ, वरना आर्य सर आए और मैं कैमरा ऑन ना करूँ ऐसा हो नहीं सकता था. प्रमोद हमारे पीएचडी स्टूडेंट हैं यहाँ के, तो मैं जानता हूँ इनको. ये तो ऑलरेडी थोड़ा हेल्थ कॉन्शियस हैं, लेकिन आप देखिए स्ट्रेस क्या है. व्हेन वी आर नॉट इन एग्रीमेंट विद दिस सिचुएशन, दैट इज स्ट्रेस. ठीक है, तो बी इन द एग्रीमेंट, सिंपल बी इन द एग्रीमेंट विद दिस सिचुएशन. कौन रोक रहा है आपको? आपकी 5 senses दिन रात इन्फॉर्मेशन को अंदर लेती रहती हैं और आपको बताती रहती है कि नहीं ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, नहीं नहीं ये कैसे हो गया, वो कैसे हो गया. आप सुनते हो, देखते हो, फील करते हो, नहीं नहीं ठंड बहुत हो गई, अरे बहुत ज्यादा दिक्कत है, अभी तो कल तो गर्मी बहुत ज्यादा थी. सर गर्मियों में गर्मी नहीं पड़ेगी तो क्या सर्दियों में पड़ेगी भाई? हाँ टेम्परेचर जो है हाई होना चाहिए, अदरवाइज जैसे ही अभी ये मानसून के बाद शुरू होगा ना, आपके चिकनगुनिया और स्वाइन फ्लू के केसेस जितने ज्यादा बढ़ जाएंगे, बिकॉज टेम्परेचर ने मारा नहीं उनको, अभी टेम्परेचर हुआ नहीं. आप समझे मेरी बात को? तो जो गर्मी का टाइम है उसमें तो टेम्परेचर बढ़ना चाहिए, इजंट इट, बिकॉज आगे जाके प्रॉब्लम्स नहीं होंगे. लेकिन सभी लोग ओहो आज तो गर्मी बहुत ज्यादा है, आज ऐसी गर्मी तो देखी नहीं, ये है वो है, मतलब डिस्कशन के इश्यूज यही रहते हैं. कोई अनप्लेजेंट इंसिडेंट हो गया, बस उसी की चर्चा होती रहती है. अरे लाइफ में कुछ और नहीं है क्या डिस्कस करने के लिए? तो अपनी सेंसेस को देखो, जो आप अंदर ले रहे हो सेंसेस से, कानों से, आंखों से, राइट, टच से, वो क्या वो हेल्दी है? नेटफ्लिक्स सीरीज पे अगर आप उससे एनेमर्ड हो, सारी सीरीज देख चुके हो, तो फिर कोई स्कोप नहीं है सुधरने का, राइट? ठीक है ना, क्योंकि वो तो वहां तो शुरुआत ही मतलब एक जेलसी से होती है और कॉम्पिटिशन और बस किसी तरीके से अपने काम को निकलवाने का, आइदर बाय हुक और बाय क्रूक. मैंने भी सीरीज देखी हुई है, राइट, अच्छे से देखी हुई है ताकि मुझे पता तो चले कि है क्या ये मामला, राइट? उसमें यही रहता है बस. आप समझ पा रहे हैं ना? यस और नो? जी सर जी. वॉच आउट फॉर योर सेंसेस, कि सेंसेस आपके अंदर क्या जा रही है. कम से कम फिल्टर तो लगाओ ना. मैं कह रहा हूँ कि ओके फाइन, अगर आप किसी चीज को देखना मजबूरी है आपकी, इट्स ओके, अवेयरनेस के साथ तो देखो ना कि अरे ये ऐसा हो रहा है, अरे ये ठीक है क्या. एक जस्ट फिल्टर लगाओ अपने अंदर जो इन्फॉर्मेशन हो. मेरे लिए दुनिया बहुत ही बढ़िया है. Corona time was the best time in my life, right? As far as skills are concerned, professional, personal, mental, spiritual, everything. ऐसा पूरी life में मेरे कभी time नहीं आया Corona time, right?
बाकी लोग रो रहे हैं सारे के सारे बैठे, आदत है चूंकि वो बाकी लोगों ने जो सिग्नल दिया, बाकी लोगों को रोते हुए देखा, हमने भी रोना सीख लिया, हाँ ये भी रो रहे हैं, हाँ भी रोना चाहिए, वो कोरोना तो ये कर दिया, कोरोना तो वो कर दिया, ठीक है भाई, फिर देन यू विल बी इन द स्टेट ऑफ स्ट्रेस ऑलवेज. व्हाट माय पॉइंट प्रमोद? जी सर, जी सर. हाँ, जस्ट चेंज द वाइब्रेशन ऑफ इट, राइट. और एक्सीडेंट हुआ है, पता है एक्सीडेंट हो गया मेरा, आज खुश हो जाओ, एक्सीडेंट हो गया, कम से कम मरे तो नहीं तुम. हाँ, मर भी सकते थे ना, ठीक है, तो इसी से खुश हो जाओ, वाइब्रेशन चेंज कर दो तुरंत उस चीज की, राइट. और सर वन लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम वन ऑफ द फैकल्टी मेंबर्स इज मोहित किशोर वत्स सर इज आस्किंग व्हाट आर योर व्यूज ऑन मल्टीटास्किंग, पीपल लुक डाउन अपॉन पीपल हु आर अनेबल टू डू द सेम, एंड ही इज ऑल्सो आस्किंग हाउ टू मेंटेन हेल्दी स्लीप साइकिल व्हेन वी हैव मल्टीपल डेडलाइंस टू मीट. ओके, पहला क्वेश्चन है कि आपका मल्टीटास्किंग वाला, राइट. सो देर आर वेरियस रिसर्च स्टडीज, और पहले भी हमारे जो एंशियंट स्क्रिप्चर्स है उसमें भी लिखा हुआ, वी आर नॉट मल्टीटास्कर्स, वी आर यूनिटास्कर्स, राइट. ये लेक्चर खत्म होते हैं आप नेट पे जाके ना सर्च करना, वी आर नॉट मल्टीटास्कर, हार्वर्ड की रिसर्च मिलेगी आपको, राइट. इट सेज कि जो लोग अपने आप को यूनिटास्कर मानते हैं, हाँ, ग्रुप में डिवाइड कर दिया ना, जो मल्टीटास्कर समझते हैं एक तरफ हो जाओ, जो यूनिटास्कर्स हैं एक तरफ हो जाओ, राइट. आपको जान के हैरानी होगी, जो यूनिटास्कर्स थे दे वर एबल टू परफॉर्म बेटर मल्टीटास्किंग जॉब्स देन द पीपल हु वर थिंकिंग दैट दे आर मल्टीटास्कर्स, राइट. लाइफ का एक रूल बना लो, एक बार में एक काम, एक बार में एक काम, राइट. मल्टीपल टाइम में आप क्या करते हैं, खाना भी चल रहा है, अच्छा सेशन भी चल रहा है, ठीक है, कोई और किसी और से भी बात हो रही है, फोन पे भी चल रहा है, यानी तीन चार काम इकट्ठे चलते हैं और लोग बड़े खुश होते हैं कि सर हम तीन तीन हम ऐसा कर लेते हैं. मैं बता रहा हूँ, आप लाइफ इतनी मिजरेबल हो जाएगी ना, आप देख नहीं पाओगे इसको, क्योंकि आप किसी भी चीज में ध्यान आपका नहीं लग रहा है, राइट. और ध्यान नहीं लगेगा तो आपके अंदर स्किल नहीं आएगा, स्किल नहीं आएगा आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन आएगी, अरे यार इतना कुछ किया फिर भी कुछ नहीं, अरे यू आर यूनिटास्कर्स, राइट. एक बार में एक काम करो, वो खत्म हो जाए देन दूसरा काम करो. समझ में आ रहा है या नहीं? वेरी गुड, थैंक यू. एक लाइन और बोलता हूँ मैं उसमें, कभी भी आपको अगर कोई किसी को बुद्धू बनाना हो ना, या किसी को ब्लफ करना हो, तो जब भी वो फोन पे बात कर रहा हो ना ऐसे, तब उसको कुछ दे देना, चीज बोल देना, या कुछ उससे ले लेना, उसको पता नहीं चलेगा बाद में कि क्या बोला गया था उसके द्वारा, या क्या आप चीज लेके गए थे, या क्या देखे गए, उसको कुछ भी पता नहीं चलना, वो इजिली ब्लफेबल है वो बंदा, राइट. समझ में आया? अब देखो हम खुद ही है ना वो, हमें ऐसा होता है ना, इतनी सारी चीजें हमारे पास आने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन हम ब्लफ कर रहे हैं अपने आप को, राइट. फर्स्ट ये. सेकंड था आपका कि स्लीप साइकिल्स वो हैं, ओके, इनसोम्निया रहता है कि भाई डेडलाइंस है, तो डेडलाइंस कोई रात के 12 बजे या 1 बजे थोड़ा होती है भाई. 1 बजे कौन सी डेडलाइन है रात को? हम अपना काम टाइम पे कंप्लीट नहीं कर पाते बिकॉज ऑफ डिस्ट्रैक्शंस, फिर हम कंप्लेंट करते हैं कि साहब हमारे पास डेडलाइन बहुत ज्यादा है. आप यूनिट आस्कर बनो ना, एक तरफ फोकस आप रखो इसमें करके. समझ आई या नहीं? हाँ, ठीक है, राइट. चलिए और बताइए. थैंक यू सो मच सर, इट वाज द यस सर, इट वाज द लास्ट क्वेश्चन. थैंक यू सो मच फॉर आंसरिंग ऑल द क्वेश्चंस सो पेशेंटली. नाउ आई रिक्वेस्ट प्रोफेसर डॉक्टर सुष्मिता बाला, हेड डीएमई मीडिया स्कूल, दिल्ली मेट्रोपॉलिटन एजुकेशन, टू प्लीज गिव द कंक्लूडिंग रिमार्क्स. थैंक यू कामिल, थैंक यू प्रोफेसर उमेश आर्या. मतलब जिस तरीके से आपने सारी चीज़ों को समझाया, एक्सप्लेन किया, एक्चुअली ये हमें इसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत थी. और क्योंकि इस सेशन से हमें केवल जस्ट इंफॉर्मेशन मिली है कि ये है और इसमें हम इस तरह को इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, लेकिन प्रोसेस क्या है और उसके फायदे क्या हैं और हम किन किन जगह, जैसे चक्रास की बात की आपने या पॉइंट्स, जैसे एक क्वेश्चन भी था कि एक्यूप्रेशर एंड ये एक है, तो आई थिंक एक्यूप्रेशर या जो हम कहते हैं कि पॉइंट्स को प्रेस करना, वो एक्यूप्रेशर ही है. तो इसमें हमें बहुत सारे पॉइंट्स या प्रेशर करके बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती हैं और हम लोगों की उम्र के लोगों को तो एक्चुअली बहुत सारी प्रॉब्लम होती है जिनको वाकई में इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. और स्टूडेंट्स को खासतौर से जो स्ट्रेस में रहते हैं उनका पढ़ाई का, एंड उनके अलावा वो साउंड स्लीप नहीं होती है उनकी, और
एक्चुअली टाइम यही है कि वो लेट आवर्स तक काम करते हैं, डे टाइम उनका सोने में पूरा होता है, या फिर वो उस लिथार्जी में रह के क्लासेस अटेंड करते हैं तो वो गेन उतना नहीं कर पाते। तो बेसिक ये है कि आप अपनी स्लीप को पूरा करें। रात में अगर टाइमली सो, 11 12 बजे तक तो सो सकते हैं, 4 बजे तक जगेंगे और उसके बाद मॉर्निंग के क्लासेस अटेंड करेंगे, ऑब्वियसली उनका स्लीप पूरा नहीं होगा। तो जो सर्कल पूरा चेंज हो गया है, ये भी एक इन सारी चीजों को प्रॉब्लम दे रहा है और जितनी भी डिजीज है उनको बढ़ा रहा है। तो हमें लगता है कि इनको सारी चीजों को हमें फिर से कहीं सीखने की और समझने की जरूरत है। तो ये सेशन ये इनकम्प्लीट है अगर हम इसको दोबारा ना करें, लेकिन ये अभी आफ्टर 10 डेज हमें जब भी मौका मिलेगा तो हम इस सेशन को जरूर करेंगे, करना चाहेंगे और उससे सभी को फायदा होगा मेरे ख्याल से। थैंक यू। थैंक यू। Thank you so much, ma'am. Your words always motivate us. And I'd like to thank Kamal sir for moderating the session and Professor Ramesh Arya for such an interactive, informative and enlightening workshop. Thank you so much, everyone, for joining this session. Before wrapping up the session, I, Shriya Singh, student of second year DME Media School, would like to express the gratitude towards the entire team of ICANN4, without whom it was impossible to bring this awe-striking idea into life. And Professor Dr. Amrish Saxena, Dean DME Media School, Director Studio 62 and Productions, Director International Relations, Convener ICANN4, for always guiding us through the process. I also thank Professor Dr. Susmita Bala, Head DME Media School, for always giving us the needed motivation. You can all follow us on our social media handles, Facebook, Instagram, LinkedIn. The links are being dropped in the chat box. There's also an official YouTube channel of DME named as DME TV, where you can find all the videos of this event, previous ones, and in the future, the upcoming ones. Don't forget to visit the DME website and the ICANN4 micro website for any or all details. We have dropped the link of our feedback form in the chat box. Make sure you take a note of it. Well, the first session took off with the right foot. So you all are requested to stay tuned for the upcoming sessions of today. We have the inauguration of the conference and keynote address at 4:30 p.m. IST and the cultural program at 7 p.m. IST today. See you all there. Till then, I take your leave. Have a great day.